Hello everyone, welcome to Let's Crack GATE and ESC Civil with India's largest learning platform Unacademy. The agenda of our today's session is we will discuss about the design of canals by using Kennedy's and Lacey's theory. So let me check that whether my voice is clear or not, and then we will start with this today's session. So this topic is very important for the aspirants preparing for the State Engineering Services Examination. Obviously, from GATE and EAC point of view, it is important, but more important, aapke State Engineering Services Examination point of view ke liye hai. Theek hai? So, let me see whether my voice is clear or not, and then we will start this session. Okay. So let's start this session. So we will discuss about the design of canals. ये आपका irrigation का topic है, ठीक है? तो irrigation जो है, मैंने आपको soil moisture plant relationship और water requirement of crops marathon session में पढ़ाया था. Marathon session में irrigation का introduction और water requirement of crops करवाया था. Soil moisture plant relationship special classes में भी करवाया था. तो आप वहाँ से जाके एक बार देख सकते हैं. और फिर ये आगे का टॉपिक है, डिज़ाइन ऑफ कैनाल्स जो है ये आपके आगे का टॉपिक है. तो इरिगेशन जो है हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं थोड़ा थोड़ा. तो मेरी सॉइल की क्लासेस रोज चलती है. कल आपकी क्लास नहीं हो पाई थी, कल वाली जो क्लास थी क्ले मिनरोलॉजी की वो कल होगी अब. और बाकी जो बीच बीच में कभी कभी इरीगेशन के सेशंस मैं डालते रहूँगी, जिससे आपका इरीगेशन भी जो है वो कवर हो जाए, राइट? तो ये जो है आज हम इरीगेशन का टॉपिक डिस्कस करेंगे, डिज़ाइन ऑफ कैनाल्स. ये थोड़ा सा थियोरिटिकल टॉपिक है, ठीक है? बहुत ज़्यादा थियोरेटिकल टॉपिक है, तो इसको कहानी के जैसे हम पढ़ेंगे. कहानी के जैसे पढ़ना है, दो तीन फॉर्मूलेज है वो याद रखने हैं. तो छोटे छोटे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत सारी एग्जाम्स में आपसे पूछ लिए जाते हैं. सो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो वो आज हम डिस्कस करेंगे. सो दिस इज द एजेंडा ऑफ टूडेज टॉपिक. सो बिफोर गोइंग इन टू दैट, दोज हु आर न्यू टू दिस चैनल, अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट मी. सो माई नेम इज़ भाविशा ठक्कर. आई हैव डन माई मास्टर्स फ्रॉम नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी वारंगल. Satya, good evening. Mannu, good evening. So we'll start the session, okay? So I also got selected for the post of assistant professor under National Project Implementation Unit, and I have qualified GATE multiple times. I have also qualified AE and JEE exams. I have taught across the country, and as soon as I passed out, I joined the GATE Academy as it was in the Bangalore, and from there I was teaching in the whole country, okay? So I was traveling and I was teaching, and then I was doing freelancing from the last 2 years. So I have an experience of about 3+ years, and I have mentored thousands of students in GATE and EAC in past 3 years. Now, let me tell you something about this app, Unacademy Learning app. This is very, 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 very important app for your exam preparation, because you will get so many special classes for free. You will get so many special classes for free. So here your special classes will be free. I will also introduce 20 special classes. तो मैं gradually varied flow का topic जो है वो discuss कर रही थी, उस वो हो नहीं पाया था last वाली special class में. तो gradually varied flow का हम आगे का, मैंने आपको थोड़े बहुत channel sections के बारे में बताया था. हम बाकी slopes के बारे में discuss नहीं कर पाए थे. Steep slope और mild slope के बारे में ही बताया था, मैंने conclusion बता दिया था, but I have not derived all other slopes. और फिर हमने कंट्रोल सेक्शन और ये सब के बारे में भी, और उसके हमने प्रॉब्लम्स भी नहीं देखे थे. तो नेक्स्ट जो आपकी स्पेशल क्लास होगी वो ग्रेजुअली वैरिड फ्लो पे होगी, ठीक है? तो जब भी होगी मैं आपको बता दूंगी, और आप मुझे भाविशा ठक्कर सर्च करके अनअकैडमी के ऐप पे फॉलो कर सकते हैं. सो सिंपली यू हैव टू इंस्टॉल दिस ऐप एंड यू विल गेट एक्सेस टू फ्री क्लासेस विच आर स्पेशल क्लासेस फ्रॉम द टॉप एजुकेटर्स. मेरी ही नहीं, और भी जो टॉप एजुकेटर्स हैं उनकी क्लासेस आपको फ्री में मिल सकती है. आपको बहुत सारा कंटेंट फ्री में अवेलेबल है इस ऐप के थ्रू, ठीक है? तो आप अगर मेरी क्लासेस अटेंड करना चाहते हैं तो मुझे भाविशा ठक्कर के नाम से सर्च कर लीजिए, और वहाँ पर जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं. तो जो भी मैं क्लासेस लॉन्च करूँगी आपको वहाँ पर नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ओके? बट अगर आपको फुल कोर्स चाहिए इन अ प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड मैनर, ठीक है? देखो, अगर आपको फुल कोर्स चाहिए इन अ स्ट्रक्चर्ड मैनर, क्योंकि यहाँ पे हो सकता है कि आपको समझ में ना आए, कभी चल रही है क्लास कभी नहीं चल रही है, क्योंकि हमारे पास भी लिमिटेड नंबर ऑफ आवर्स रहते हैं यहाँ देने के लिए. तो आपको क्या करना पड़ेगा, पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा. तो ये जो सब्सक्रिप्शन है ये आपका 1 मंथ, 3 मंथ, 6 मंथ, 12 मंथ्स और 24 मंथ्स के लिए अवेलेबल है. अगर आप सीरियस है बेटा इस एग्जामिनेशन के लिए, तो ये सब्सक्रिप्शन आपको बहुत हेल्प करेगा, बिलीव मी. तो अगर आप कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो आई थिंक कि 12 मंथ्स, एटलीस्ट 6 मंथ्स का टाइम तो चाहिए ही, बट डिपेंडिंग ऑन
योर लेवल ऑफ प्रिपरेशन एंड एग्जाम कब है उस पर डिपेंड करते हुए बेसिकली मुझे लगता है कि अगर 1 साल का सब्सक्रिप्शन आपके पास है तो बहुत हैंडी है, क्योंकि 1 साल और 6 महीने में ज़्यादा वैसे डिफरेंस नहीं है. तो अगर आप 12 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो ये एक्चुअल कॉस्ट है इसका 25,000. लेकिन अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं बीटी लाइव, डोंट फॉरगेट बीटी लाइव, भावेशा ठक्कर लाइव, तो आपको 10% ऑफ मिल जाता है और ये आपको 22,500 रुपीज़ में मिलता है. ठीक है, और अगर आप सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स हैं तो मैं आपको एडवाइस करूँगी कि आप 2 साल का लीजिए सब्सक्रिप्शन, क्योंकि अगर अभी आप सेकेंड ईयर में हैं तो थर्ड ईयर फोर्थ ईयर के बाद आप गेट और एसी के लिए अपीयर होंगे, तो तब तक आपके पास ये सब्सक्रिप्शन रहेगा और आपको काफ़ी अच्छे से, इनफैक्ट आपके सब्जेक्ट्स की आपको नॉलेज भी इतनी ज़्यादा हो जाएगी, बहुत सारा टाइम दे सकते हैं आप अपने एक एक सब्जेक्ट को. इससे आपको क्या होगा कि आपके सेमेस्टर एग्जामिनेशन में भी हेल्प हो जाएगी. जब आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे, जब आप गेट और एसी लेवल का पढ़ोगे तो सेमेस्टर के लिए भी, क्योंकि कॉन्सेप्ट्स तो वही होते हैं ना, 4 साल जो आप पढ़ते हो उसी का आपका एग्जाम होता है उसके बाद. सो वही आपको सेमेस्टर एग्जाम में भी बहुत हेल्प हो जाएगी, आपकी इंजीनियरिंग अच्छे से निकल जाएगी. सो दिस विल हेल्प यू. तो आप उस केस में 24 मंथ्स का ले लीजिए, क्योंकि देखिए 1 मंथ के डिफरेंस में ही आपको 1 साल का एक्सटेंडेड सब्सक्रिप्शन मिल रहा है. ये आपको 30,000 का मिलता है, लेकिन अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं बीटी लाइफ तो ये आपको 27,000 रुपीज़ में मिल जाता है. इसमें भी आपको 10% ऑफ मिल जाता है. ओके, तो ये सिर्फ जस्ट 27,000 रुपीज़ है, क्योंकि देखो पर मंथ कॉस्ट इसका सिर्फ 1,100 रुपीज़ है, तो यहाँ से आपको काफ़ी बेनिफिट मिल सकता है. तो क्योंकि अगर आपने यहाँ पे, और यहाँ पे ये भी एक फ़ायदा है कि अगर आपने सब्सक्रिप्शन ले लिया तो यहाँ पे हर एक सब्जेक्ट को पढ़ाने के लिए 3 से 4 फैकल्टीज़ अवेलेबल है. तो कभी कभी ऐसा होता है कि अगर आपने एक फैकल्टी से समझ में नहीं आ रहा है या कोई टॉपिक नहीं समझ में आ रहा है एक फैकल्टी से, तो आप दूसरे फैकल्टीज़ का भी वीडियो देख सकते हैं. सो एक ही सब्जेक्ट के आपके पास 2-3 फैकल्टीज़ अवेलेबल है, वो सारे ही अच्छे फैकल्टीज़ अवेलेबल हैं. ठीक है, तो अगर आपने सब्सक्रिप्शन लेते अगर आपने फुल सब्सक्रिप्शन लिया तो आपको क्या मिलेगा, डेली लाइव क्लासेस रहेगी, आपकी लर्निंग बहुत ज़्यादा स्ट्रक्चर्ड होगी. आपको बता दिया जाएगा कि अगस्त तक आपका कौन कौन से सब्जेक्ट्स ख़त्म हो जाएंगे. जिस भी टीचर का आप देख रहे हो आपको पता चल जाएगा कि अगस्त में ये सिलेबस जो है ये ख़त्म हो जाएगा. उसके बाद सेपरेट डाउट सेशंस होते हैं, ठीक है, अलग अलग डाउट सेशंस की क्लासेस होती है. आफ्टर एवरी 3 और 4 क्लासेस देर विल बी सेपरेट डाउट सेशंस. You can, if you have missed the lesson online, तो आप offline भी देख सकते हो. Also, the test series is absolutely included in the subscription cost. आपको अलग से test series के लिए pay नहीं करना है. जो आपने cost दिया है उसमें आपको जो भी requirement है इस gate और ESC subject के लिए वो आपको available हो जाएगा. और अगर आप मेरा code use करके subscription लेते हैं तो आप मुझे screenshot भेजिए connecttobhavesha@gmail.com में, connecttobhavesha@gmail.com में, एंड आई विल ऐड यू टू माई पर्सनल ग्रुप. और मैं आपको वहाँ पे जो भी आपको प्रॉब्लम होगी, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि अनअकैडमी के थ्रू आपकी लर्निंग स्ट्रैटेजी कैसे होनी चाहिए, लर्निंग प्रिपरेशन कैसे होनी चाहिए, ऑनलाइन हम पहली बार प्रिपरेशन कर रहे हैं ऑफलाइन की वजह, बच्चे आजकल सारे बच्चे ऑनलाइन प्रिपरेशन कर रहे हैं, सिचुएशन ऐसी है कि आपको इस साल तो एटलीस्ट ऑनलाइन ही प्रिपरेशन करनी पड़ेगी आपकी, आपको तो कैसे आपको वहाँ पे कोपअप करना है, किस हिसाब से आपको अपने नोट्स प्रिपेयर करने हैं ऑनलाइन एग्जाम के साथ, कैसी आपकी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए. क्योंकि देखिए गेट तो होगा 2021 में, गेट तो होने ही वाला है, ईएससी हो सकता है पोस्टपोन्ड हो, बट उसकी भी कोई अभी ऐसे न्यूज़ नहीं आई है. तो जब तक नहीं आ रही है तो आपको प्रिपरेशन यही सोच के करनी है कि आपकी एग्जाम जो है वो पोस्टपोन्ड नहीं हो रही है, राइट. तो इसीलिए आपकी प्रिपरेशन, देखो अब जुलाई तो आ ही गया है, तो जितने जल्दी अगर आप चाह रहे हैं कि अच्छे से, अगर आपको लेना ही है तो लेट मत करिए, क्योंकि टाइम एक इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करता है. आपके कोर्स बहुत सारे चल रहे हैं वो हो गए होंगे, तो आपको एक एक दिन में ज़्यादा वीडियो लेक्चर्स देखने पड़ेंगे और आपका स्क्रीन टाइम बहुत बढ़ जाने से आपका लोड भी बढ़ेगा, ये आपको पता ही है. तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, जब आप ऑनलाइन प्रिपरेशन कर रहे होते हो तो कंटिन्यूसली लेक्चर ऑनलाइन देख देख के डिफ़िकल्ट होता है थोड़ा, अगर आपने बहुत ज़्यादा एक साथ लेक्चर्स देख लिए. और सिर्फ लेक्चर देखने से आपका काम नहीं बनेगा ना, आपको पर्सनल स्टडी के लिए भी टाइम देना है, क्योंकि जब तक आप खुद से पढ़ाई नहीं करेंगे तो वो चीज़ें कन्वर्ट नहीं होगी इफेक्टिवली. सो दैट इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. तो लेक्चर के साथ साथ आपको पर्सनल स्टडी का भी टाइम, मतलब आपको कॉन्सेप्ट्स रिवाइज करने हैं, क्वेश्चन अप्लाई करने हैं, ये सारी चीज़ें भी आपको करनी है साथ में, तो उसके अकॉर्डिंग आपकी प्लानिंग होनी चाहिए. जुलाई तो आ ही गया है तो आपको अब जल्दी से डिसाइड कर लेना चाहिए कि आपको कैसे आपकी प्रिपरेशन करनी है. ठीक है, चलिए आज अब हम सेशन को स्टार्ट करते हैं, हमारे डिज़ाइन ऑफ कैनाल्स के बारे में पढ़ेंगे. द
सबसे पहले तो आप बताइए, ये जो है एक थ्योरेटिकल टॉपिक है, तो इसको हम कहानी के जैसे पढ़ेंगे। जो भी मैं आपको यहाँ पे अभी समझाऊंगी, अगर आप लाइव अटेंड कर रहे हैं तो नोट्स बनाते जाइएगा साथ साथ में, प्लस इसको यहीं पे आपको याद कर लेना है, फिर से इसको जाके टाइम नहीं देना है। बहुत ही सिंपल टॉपिक है, कहानी के जैसे हम पढ़ लेंगे इसको, और एकदम सिंपल है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगी। मैं जो आपको बता रही हूँ वो आप साथ साथ मैं रिवाइज भी कराते जाऊंगी, तो आपको चीज़ें याद भी हो जाएगी। फिर आप देख लीजिएगा, गेट के प्रीवियस ईयर लगा के कुछ खास है नहीं, बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चंस आए हुए हैं, एसी के प्रीवियस ईयर लगा लीजिएगा, आपका ये टॉपिक प्रिपेयर हो जाएगा। बेसिकली ये आपकी जो स्टेट एग्जामिनेशन में जो थियोरेटिकल क्वेश्चंस आते हैं वो यहाँ से बहुत सारे बनते हैं, ठीक है। तो अभी आप बहुत सारे स्टेट्स की निकला है, राजस्थान का निकला है, आपका यूपी का निकला है, शायद बिहार का भी निकला है, तो ये सारी एग्जाम्स के लिए आपको ये हेल्प कर सकता है टॉपिक। चलिए तो आप बताइए सबसे पहले तो कैनाल क्या होता है, आपको पता है क्या कैनाल क्या है? सबसे पहले तो कैनाल की डेफिनेशन बताइए, कैनाल क्या होता है, कैनाल क्या होता है, कैनाल या चैनल जो होता है वो क्या होता है? आपने कैनाल और चैनल के बारे में सुना होगा, तो ये क्या होता है? ये एक आर्टिफिशियल चैनल होता है जिसको आप कंस्ट्रक्ट करते हो ताकि रिवर से पानी आप ले जा सको फॉर एनी पर्पस, जैसे इरिगेशन के लिए, हाइड्रो पावर जनरेशन के लिए, नेविगेशन के लिए, सो दैट इज कॉल्ड एज योर कैनल। सो वॉट इज कैनल? कैनल इज एन आर्टिफिशियल चैनल, ये एक आर्टिफिशियल चैनल होता है ना, आर्टिफिशियल constructed to carry water, and canal is an artificial channel constructed to carry water from rivers for various purposes such as इरिगेशन, हाइड्रो पावर जनरेशन और जो भी है, नेविगेशन, सो दिस इज अ आर्टिफिशियल चैनल कंस्ट्रक्टेड अक्रॉस द रिवर टू कैरी वाटर फ्रॉम रिवर्स फ्रॉम फॉर वेरियस पर्पसेज सच एज इरीगेशन, हाइड्रो पावर जनरेशन, नेविगेशन। मतलब देखो, अगर आपका रिवर बह रहा है उसमें से अगर आपको पानी को डाइवर्ट करना है, तो यहाँ पे एक तो आप कुछ डाइवर्जन हेडवर्क्स बनाओगे जैसे कि वियर्स और बराज, और फिर यहाँ से आप पानी लेके जाओगे कैनाल्स में। सो दिस इज कॉल्ड एज योर कैनाल। अब इसका हम डिज़ाइन पढ़ेंगे, तो यूजुअली जो इसका डिज़ाइन होता है वो इसमें ये डिपेंड करता है, डिज़ाइन ऑफ द कैनाल जो है ये डिपेंड करता है कितना क्वांटिटी ऑफ सिल्ट या सेडिमेंट जो है ये कैनाल कैरी कर रहा है और इसकी बाउंड्रीज कैसे है, ठीक है। अगर हमने पढ़ा था ओपन चैनल फ्लो में कि हम दो टाइप के कैनाल पढ़ते हैं, एक होता है आपका रिजिड बाउंड्री चैनल और एक होता है आपका मोबाइल बाउंड्री चैनल। तो अगर आपका रिजिड बाउंड्री चैनल है, तो जो आपका रिजिड बाउंड्री चैनल होता है वो लाइंड कैनाल होता है, यूजुअली दैट इज कॉल्ड एज योर लाइंड कैनाल। तो कैनाल जो है वो बेसिकली दो टाइप के होते हैं, एक होता है लाइंड कैनाल, एक होता है आपका अनलाइंड कैनाल। मैंने आपको बताया भी होगा बहुत सी बार जब भी मैंने OCF पढ़ाया होगा आपको, कि जो लाइनिंग होता है उसका कॉस्ट बहुत ज़्यादा होता है अनलाइंड कैनाल से। कितना होता है कॉस्ट बताइए, जो बच्चे ऑनलाइन है, कितना होता है आपका लाइनिंग का कॉस्ट? मैंने बताया था आपको कि वी डू इकोनॉमिकल जस्टिफिकेशन ऑफ लाइनिंग, आपका मन करेगा तो आप लाइनिंग नहीं कर सकते हो, आपको इकोनॉमिकल जस्टिफिकेशन करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप उतना कॉस्ट लगा रहे हो तो वो आपको उतना रिटर्न भी देना चाहिए उसके अकॉर्डिंग, मतलब आपकी डिस्चार्ज कैरिंग कैपेसिटी या वो आपके पर्पस को फुलफिल करना चाहिए। सो वी गो फॉर बेनिफिट टू कॉस्ट रेशियो, आपका ग्रेटर देन वन होना चाहिए, तभी यू विल गो फॉर लाइनिंग ऑफ द कैनाल, अदरवाइज यू विल नॉट गो फॉर लाइनिंग ऑफ द कैनाल। सो देर आर बेसिकली टू टाइप्स ऑफ कैनाल, लाइंड कैनाल एंड अनलाइन कैनाल। तो लाइनिंग कैनाल और अनलाइन कैनाल, मैंने कॉस्ट बताया था आपको कि कॉस्ट जो होती है आपकी लाइनिंग कॉस्ट बेटा 2 to 3 टाइम्स होती है आपकी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट से। अगर नॉर्मली अगर आप अनलाइन कैनाल को कॉस्ट बना रहे हो, सपोज लाइक लेट अस से 1 lakh rupees में, मैं ऐसी रैंडम फिगर बोल रही हूँ, तो इसका 2 times ज़्यादा कॉस्ट होता है, ट्वाइस और थ्राइस, डिपेंडिंग अपॉन कि आप लाइनिंग के लिए कौन सा मटेरियल यूज़ कर रहे हो, ठीक है। तो ये जो कॉस्ट रहता है ये आपका 2 to 3 times ज़्यादा होता है, इसीलिए आपको इकोनॉमिकल जस्टिफिकेशन ऑफ लाइनिंग करना पड़ता है। तो मैं आपको ये बता रही थी कि देखो रिवर में क्या होता है, या ड्रेनेज बेसिन या रिवर में क्या होता है कि इरोजन और डिपोजिशन होता रहता है, मानते हो। जो अगर आपका एलुवियल सॉइल से कैनाल पास हो रहा है तो वो आपका एलुवियल कैनाल है, और जो मोस्ट ऑफ द नॉर्थ इंडियन रिवर्स आपके वो एलुवियल कैनाल से होके ही गुजरते हैं। तो जो आपका एलुवियल सॉइल के थ्रू पास हो रहा है दैट इज योर एलुवियल कैनाल, और उसमें क्या होता है कि आपका
सेडिमेंट कैरी करता है, जो ये जो कैनल है ये कुछ सेडिमेंट या सिल्ट कॉन्सेंट्रेशन जो है वो कैरी करेगा, राइट right? क्योंकि यहाँ पे भी आपका इरोजन और डिपोजिशन हो रहा है कंटिन्यूसली रिवर में, तो रिवर के पानी में सेडिमेंट और सिल्ट होगा। जब ये एंटर करेगा कैनाल में तो कैनाल में भी आपका सेडिमेंट और सिल्ट का कॉन्सेंट्रेशन होगा, और ये जो क्वांटिटी ऑफ सिल्ट है या जो क्वांटिटी ऑफ सेडिमेंट है ये सेक्शन टू सेक्शन वेरी करेगा आपके अनलाइंड कैनाल में। लाइंड कैनाल में तो वो कॉन्स्टेंट होगा, लेकिन हर जगह आपका लाइंड कैनाल नहीं होगा, है ना, लाइनिंग के लिए आपको जस्टिफिकेशन करना पड़ेगा। तो अनलाइंड कैनाल्स जो होता है विच आर फ्लोइंग थ्रू एलुवियल एलुवियल रिवर्स, तो उसको आप बोलते हो एलुवियल कैनाल्स, और उसमें कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सेडिमेंट या सिल्ट, सिल्ट का कॉन्सेंट्रेशन जो है एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करेगा उसके डिज़ाइन के लिए, ठीक है। तो इसका जो डायरेक्ट मैथमेटिकल सोल्यूशन है ये अवेलेबल नहीं है, इसीलिए आपको इसमें थियोरेटिकल सोल्यूशन अवेलेबल है विच वॉज गिवन बाय कैनेडीज एंड लेसीज। सबसे पहली बात देखो, सबसे पहला पॉइंट ये कि क्या होगा, क्योंकि ऑन अकाउंट ऑफ डिपोजिशन एंड इरोजन फ्रॉम द रिवर बेड इट विल कैरी, कैनाल विल कैरी अ सर्टन अमाउंट ऑफ सेडिमेंट एंड सिल्ट, ठीक है, सेडिमेंट और सिल्ट कैरी करेगा जो कि वेरी करेगा सेक्शन टू सेक्शन। तो ये रिलेशनशिप जो है वो बहुत कॉम्प्लेक्स होता है, तो इसका डायरेक्ट मैथमेटिकल सोल्यूशन जो है वो अवेलेबल नहीं है, इसीलिए कुछ थियोरेटिकल सोल्यूशन गिवन है बाय कैनेडीज एंड लेसीज। तो ये जो थे ये कौन थे ये अभी हम आगे बात करेंगे। तो कैनेडीज और लेसीज ने कुछ कैनाल्स को ऑब्जर्व किया और उनके ऑब्जर्वेशन के बेसिस में आपको थियोरेटिकल सोल्यूशन दिया है जिससे आप कैनाल को डिजाइन कर सकते हो। पहले कैनेडी ने दिया, फिर आपका लेसी ने दिया, तो हम देखेंगे कि कैनेडी ने क्या कहा, कैसी चीजें होनी चाहिए, और फिर हम देखेंगे लेसी ने क्या कहा, ठीक है। तो इतनी बातें समझ में आई क्या? यस, वेरी गुड फंडा, क्लियर। सिल्टिंग एंड स्काउरिंग, तो मैं आपको समझा रही हूँ, बहुत से बच्चों को पता नहीं होगा कि सिल्टिंग और स्काउरिंग क्या होगा। सेडिमेंट क्या होता है ये आप समझ रहे हो ना, सेडिमेंट और सिल्ट पार्टिकल्स, है ना, जो आपके सिल्ट पार्टिकल्स होंगे नदी में वो सस्पेंशन में रहेंगे, है ना, वो आपका जो है वो रिवर, जो रिवर में रहेंगे वो, क्योंकि ऑन द ऑन अकाउंट ऑफ डिपोजिशन, ऑन अकाउंट ऑफ इरोजन एंड डिपोजिशन फ्रॉम द रिवर बेड, तो वो जब रिवर का पानी कैनाल में एंटर करेगा तो कैनाल में भी वो सेडिमेंट कॉन्सेंट्रेशन होगा, और कैनाल जब आपका लाइंड होगा तो जितना सेडिमेंटेशन कॉन्सेंट्रेशन घुस अंदर एंटर किया है कैनाल में वो कॉन्स्टेंट रहेगा, बट आपका यूजुअली जो कैनाल होगा वो अनलाइंड कैनाल है। तो हम अनलाइंड कैनाल की डिजाइन की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो अनलाइंड कैनाल के डिजाइन के केस में क्या होगा कि आपकी सिल्टिंग और स्काउरिंग कंटिन्यूअसली होते रहेगी, तो इसको अवॉइड करने के लिए आपको एक स्टेबल चैनल चाहिए जब आपकी ना तो सिल्टिंग हो ना तो स्काउरिंग हो। अब हम बात करते हैं सिल्टिंग और स्काउरिंग क्या होता है, ठीक है। सबसे पहले देखो ये थियोरेटिकल चीजें हैं, मैं जो आपको एक एक पॉइंट करके बताते जा रही हूँ उसको आप समझते जाइए, ठीक है। ये कहानी पढ़ना है हमें, कहानी जैसी है ये चीजें, तो एज अ स्टोरी आप इसको सुनिए कि क्या हो रहा है। सबसे पहले तो हम कैनाल क्या होता है हमने देखा, कैनाल को हम रिवर से लेके आते हैं, तो रिवर में जो भी सेडिमेंट पार्टिकल्स होते हैं वो आपका कैनाल में एंटर कर जाता है। अब ये जो सेडिमेंट पार्टिकल है ये सेक्शन टू सेक्शन वेरी करते हैं, हम किसकी बात कर रहे हैं, अनलाइंड कैनाल्स की बात कर रहे हैं। क्यों वेरी करते हैं, क्योंकि इसमें सिल्टिंग और स्काउरिंग होती है। सिल्टिंग और स्काउरिंग का मतलब क्या होता है पहले ये समझ लेते हैं। देखो सिल्टिंग, स्काउरिंग या इरोजन यही होता है ना, डिपोजिशन। मैंने आपको बताया था जब हमने ओपन चैनल फ्लो में मोबाइल बाउंड्री चैनल और रिजिड बाउंड्री चैनल पढ़ा था, तब मैंने बताया था आपको ऑन अकाउंट ऑफ सिल्टिंग एंड डिपोजिशन एंड स्काउरिंग। तो देखो क्या होता है, जैसे ये आपका कैनल है या चैनल है, इसमें क्या हो रहा है कि आपके सेडिमेंट पार्टिकल्स है जो कि सस्पेंशन में है। अगर आपने बहुत कम वेलोसिटी दी, ठीक है, अगर आपने पानी की वेलोसिटी जो है वो बहुत कम दी, तो उसके वजह से क्या होगा कि जो आपके सेडिमेंट पार्टिकल्स है वो नीचे सेटल होंगे, तो जो आपके सेडिमेंट पार्टिकल्स है वो नीचे सेटल हो जाएंगे, और जब वो सेटल होंगे तो यहाँ पे आके जमा हो जाएंगे, ठीक है। वो जो सेडिमेंट पार्टिकल्स है वो आपके सेटल होंगे और यहाँ पे आके जमा हो जाएंगे बेड्स और साइड्स में, तो इस प्रोसेस को आप बोलते हो सिल्टिंग। तो दिस इज कॉल्ड एज योर सिल्टिंग, जब आपने पानी की वेलोसिटी बहुत कम दी। और अगर आपने पानी की वेलोसिटी बहुत ज़्यादा दी, अगर आपने पानी की वेलोसिटी बहुत ज़्यादा दी, तो क्या होगा कि आपका जो ये बेड है ये इरोड होना शुरू हो जाएगा, ये आपका जो बेड है ये इरोड होना शुरू हो जाएगा, और इरोड होगा तो क्या होगा, ये जो चैनल है ये आपका और नीचे चला जाएगा, और इसकी जो फुल सप्लाई लेवल है वो नीचे आ जाएगी। तो पहले ये इसकी फुल सप्लाई लेवल थी और इसकी फुल सप्लाई लेवल जो है वो घट के नीचे आ जाएगी, तो ये दोनों ही चीज़ों से हमें प्रॉब्लम है। ना तो हमारे चैनल में सिल्टिंग होनी चाहिए, ना ही हमारे चैनल में स्काउरिंग होनी चाहिए, स्काउरिंग हो रही है। तो वी डोंट वॉन्ट इन अवर चैनल कि उसमें सिल्टिंग और स्काउरिंग हो। जिस भी चैनल में आपकी सिल्टिंग और स्काउरिंग नहीं हो रही होगी, उस चैनल को आप बोलोगे स्टेबल चैनल, और इसी को एक टेक्निकल नाम दे दिया है जिसको आप बोलते हो रिज्म चैनल, रिज्म चैनल। सो रिज्म चैनल इज अ स्टेबल चैनल व्हेन देयर इज नीदर सिल्टिंग एंड नॉर स्काउरिंग इन द चैनल, दैट इज कॉल्ड एज योर रिज्म चैनल और स्टेबल चैनल। तो देखो
क्या कहा हमने कि जो भी हम पढ़ते हैं, जो आपका चैनल होता है या कैनाल होता है, उसमें क्या होता है कि सेडिमेंट पार्टिकल्स आ जाते हैं, उसका जो कॉन्सेंट्रेशन होता है वो कंटिन्यूसली वैरी करता रहता है। तो इसका जो रिलेशनशिप होता है ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता है, इसका आपके पास कोई डायरेक्ट मैथमेटिकल सोल्यूशन अवेलेबल नहीं है। इसीलिए आप कैनाल का डिज़ाइन के लिए थ्योरेटिकल कंसेप्ट यूज़ करते हो, जो कि थ्योरी गिवन बाय लेसी एंड कैनेडी है। लेसी और कैनेडी की थ्योरी गिवन है। अब देखो, दो फिनोमेना हमें देखने होते हैं जब आपका सेडिमेंट कैनाल में घुस जाता है, जब आपका सेडिमेंट कॉन्सेंट्रेशन या सिल्ट कॉन्सेंट्रेशन कैनाल में घुस जाता है, तो उससे दो प्रॉब्लम होती है। एक होती है सिल्टिंग की प्रॉब्लम, दूसरी होती है स्काउरिंग की प्रॉब्लम। सिल्टिंग स्काउरिंग क्या होती है, ये मैंने अभी आपको बताया कि जब आपका सेडिमेंट सस्पेंशन में होता है और अगर आपने पानी की वेलोसिटी बहुत कम दी है, तो इससे क्या होगा, उसको समय मिलेगा तो वो सेटल होता जाएगा नीचे। दिस फिनोमेना इज कॉल्ड एज सिल्टिंग। अगर आपने पानी की वेलोसिटी बहुत ज्यादा दे दी है तो क्या होगा कि आपका जो बेड और साइड है, साइड ऑफ द चैनल और बेड ऑफ द चैनल जो है वो स्काउर होना शुरू हो जाएगा, इरोड होना शुरू हो जाएगा। इससे क्या होगा कि आपका फुल सप्लाई लेवल जो है वो नीचे हो जाएगा। तो दोनों ही प्रोसेस हमें नहीं चाहिए। सिल्टिंग के फिनोमिना में क्या हो रहा है, आपका डिस्चार्ज कैरिंग कैपेसिटी कम हो रहा है, स्काउरिंग के फिनोमिना में आपका फुल सप्लाई लेवल कम हो रहा है, और हेंस लॉस इन द कमांड एरिया हो रहा है। कमांड एरिया मैंने आपको बताया था जितना आप इरीगेट कर सकते हो, ठीक है। तो फुल सप्लाई लेवल अगर आपका नीचे हो रहा है तो आपका कमांड एरिया पे भी लॉस हो रहा है, आप ज़्यादा एरिया इरीगेट नहीं कर पाओगे। तो ये दोनों चीज़ें हमें नहीं चाहिए, और हमें ऐसी वेलोसिटी देनी है, ऐसी वेलोसिटी हमें प्रोवाइड करनी। देखो, अगर आप कम वेलोसिटी प्रोवाइड करोगे तो सिल्टिंग हो जाएगा, ज़्यादा वेलोसिटी दोगे तो स्काउरिंग हो जाएगी। सो यू हैव टू डिज़ाइन ए चैनल फॉर अ पर्टिकुलर वेलोसिटी, जिस केस में ना तो आपका सिल्टिंग हो ना तो आपका स्काउरिंग हो, और ऐसी वेलोसिटी को हम बोलते हैं क्रिटिकल वेलोसिटी। और ऐसा चैनल जिसमें कि आपका सिल्टिंग और स्काउरिंग दोनों नहीं हो रहा है, उसको हम बोलते हैं रिज्म चैनल। सो ये एक थोड़ी बेसिक कहानी है। अब हम डिस्कस करेंगे कैनेडीज थ्योरी के बारे में। इसमें किसी बच्चे को कोई डाउट है तो बताइए, इसमें किसी बच्चे को कोई डाउट है तो बताइए। आपको नोट्स चाहिए क्या, इसके नोट्स मैं लिखवा दूँ आपको क्या, कि समझ में आ गया आप लोग को, ये जो मैंने कहानी बताई वो आपको समझ में आ गई? बोलिए भाई, कहानी जो मैंने अभी तक की समझाई, देखो लाइक यू हैव टू रिमेम्बर दिस, ये सारी चीज़ें आपको याद करनी पड़ेगी। मैंने दो चीज़ें मेंशन की, एक तो मैंने मेंशन किया रिज़म चैनल, और एक मैंने मेंशन किया क्रिटिकल वेलोसिटी। इसके बारे में मैं आपको लिखवा देती हूँ। अंडरस्टूड? व्हाट अबाउट सत्या, आपको समझ में आया? मन्नू, सो इफ़ यू हैव अंडरस्टूड, डू यू वॉन्ट नोट्स ऑफ दिस थिंग? और आपको लिखवाना है, देखो मैं इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो नोट डाउन करके लिख देती हूँ, बाकी तो जो मैंने बताया वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि रिज़म चैनल क्या होता है, रिज़म चैनल और स्टेबल चैनल, और इसको आप बोलते हो क्रिटिकल वेलोसिटी, और इसको आप और एक बोलते हो नॉन सिल्टिंग एंड नॉन स्काउरिंग वेलोसिटी। तो इस चीज़ के बारे में इन दोनों का डेफिनेशन में लिखवा देती हूँ, और सिल्टिंग और स्काउरिंग से क्या प्रॉब्लम होती है वो मैं लिखा देती हूँ। फिर आपको कैनेडीज़ थ्योरी के बारे में बताती हूँ कि कैनेडीज़ की थ्योरी क्या थी, उसने क्या फॉर्मूला दिया, और उसके बाद उसकी डिज़ाइन स्टेप्स आपको लिखवा दूंगी, ठीक है। फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे लेसीज थ्योरी के बारे में। सो दिस इज हाउ वी विल प्रोसीड फर्दर। चलिए, तो जो जो इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं मैं उसको आपको लिखवा देती हूँ। एक पॉइंट आप नोट कर लीजिए, लिख लीजिए। ऑन अकाउंट ऑफ इरोजन इन द कैचमेंट एंड ड्रेनेज बेसिन, राइट डाउन, ऑन अकाउंट ऑफ इरोजन इन द कैचमेंट एंड ड्रेनेज बेसिन, ऑन अकाउंट ऑफ इरोजन इन द कैचमेंट एंड ड्रेनेज बेसिन, river receives a certain quantity of sediment. A part of which enters the canal also.
The quantity of silt, the quantity of silt varies from section to section, varies from section to section. ठीक है, तो देखिए ये हमने बात की कि आपका अगर इरोजन और इरोजन हो ही रहा होगा आपका कैचमेंट और ड्रेनेज बेसिन में, जिसमें आपका रिवर के साथ सर्टेन अमाउंट ऑफ सेडिमेंट होता है जिसमें सिल्ट और कोर्स सैंड होता है, और जब आपका रिवर से पानी कैनाल में जाता है तो वो सेडिमेंट और सिल्ट जो है वो कैनाल में भी एंटर कर जाता है, और ये जो क्वांटिटी ऑफ सिल्ट है वेरीज फ्रॉम सेक्शन टू सेक्शन. ठीक है, सो मैथमेटिकल सोल्यूशन जो आपके पास डायरेक्ट मैथमेटिकल सोल्यूशन इज नॉट अवेलेबल, सो डायरेक्ट मैथमेटिकल सॉल्यूशन इज नॉट अवेलेबल. ठीक है, डायरेक्ट मैथमेटिकल सॉल्यूशन इज नॉट अवेलेबल, इसीलिए आपको क्या गिवन है, थ्योरेटिकल सॉल्यूशंस गिवन है, गिवन बाय कैनेडीज एंड लेसीज. तो डायरेक्ट मैथमेटिकल सॉल्यूशन फॉर द डिजाइन ऑफ कैनाल इज देयरफॉर नॉट अवेलेबल. क्यों? क्योंकि क्वांटिटी ऑफ सिल्ट जो है वो सेक्शन टू सेक्शन वेरी करता है और वो बहुत डिफिकल्ट होता है फाइंड आउट करने का. इसीलिए आपको क्या दिया हुआ है, थियोरिटिकल हाइपोथेटिकल थ्योरीज गिवन बाय कैनेडीज एंड लेसीज. तो कैनेडीज और लेसीज की जो है हाइपोथेटिकल थ्योरी है गिवन बाय कैनेडीज एंड लेसीज. ठीक है, अब देखो मैंने आपको बताया कि स्टेबल चैनल और रिज्म चैनल के बारे में क्या बताया, कि स्टेबल चैनल और रिज्म चैनल ऐसा चैनल होता है जिसमें ना तो आपकी सिल्टिंग हो रही है और ना ही आपकी स्काउरिंग हो रही है. ठीक है, अगर आपने वेलोसिटी बहुत ज़्यादा दी है, सो इफ़ द वेलोसिटी ऑफ फ्लो इन द कैनाल, if the velocity of flow in the canal is very less, silting will take place, whereas if the velocity is high, scouring will take place. ठीक है, तो अगर आपकी वेलोसिटी बहुत ज्यादा लो होगी तो आपके कैनाल में क्या हो जाएगा, सिल्टिंग हो जाएगी. अगर आपकी वेलोसिटी बहुत ज्यादा होगी तो कैनाल में क्या हो जाएगा, स्काउरिंग हो जाएगा. ये दोनों फिनोमिना से क्या होगा, बोथ ऑफ दिस फिनोमिना विल कॉज मॉडिफिकेशन of cross section of the channel of the canal. ठीक है, दोनों ही फिनोमिना क्या करेगा आपका, both of this phenomena will cause modification of cross section of the canal. सबसे पहला क्या हो रहा है आपका, silting क्या करेगा आपका full supply level को, silting क्या करेगा सबसे पहले, scouring क्या करेगा, it will reduce the full supply level and hence will reduce the loss in the command area. Okay, so scouring lowers down, which causes loss in the command area. Whereas silting interfere with the normal working of the canal. Whereas silting interfere with the normal working of the canal and reduces the discharge carrying capacity of the canal
तो देखो दोनों ही हमें नहीं चाहिए, ठीक है, हमें ये दोनों ही फिनोमिना को अवॉइड करना है, ना तो हमें चैनल में सिल्टिंग चाहिए ना ही हमें चैनल में स्काउरिंग चाहिए, क्योंकि ये क्या होता है, दोनों ही क्या करते हैं, मॉडिफिकेशन कर देते हैं क्रॉस सेक्शन में. स्काउरिंग लोअर्स डाउन द फुल सप्लाई लेवल विच कॉजेस लॉस इन द कमांड एरिया, वेयर एज सिल्टिंग इंटरफेयर विद द नॉर्मल वर्किंग ऑफ द कैनाल एंड रिड्यूसेज द डिस्चार्ज कैरिंग कैपेसिटी ऑफ द कैनाल. ठीक है, तो ये चीज़ें मैंने आपको बताई और ये चीज़ें मैंने आपको लिखवा भी दी. देयरफोर आपको वैसी वेलोसिटी प्रोवाइड करनी है, वैसी वेलोसिटी प्रोवाइड करनी है ना तो जहाँ पे सिल्टिंग हो ना तो जहाँ पे स्काउरिंग हो. सो एलुवियल कैनल शुड बी अनलाइंड एलुवियल चैनल. तो अनलाइंड, हम यहाँ पे अनलाइंड की बात कर रहे हैं, अनलाइंड एलुवियल. नमस्कार वेद. देखो आप, मैं आपको नोट्स लिखवाने का मतलब ही यही है कि आपको यहाँ पे चीज़ें साथ साथ में याद हो जाए. ठीक है, जितनी मैंने आपको कहानी बताई उतना मैं आपको नोट्स लिखवा दे रही हूँ, आप खुद भी लिखते जाइए. इससे क्या होगा कि आपको याद हो जाएगा, आपके नोट्स प्रिपेयर्ड रहेंगे तो आपको बाद में पढ़ने में भी आसानी होगा, क्योंकि फिर से आप ये लेक्चर नहीं देखोगे, राइट? तो आपको इसीलिए इससे आसानी होगा. ये जो टॉपिक होते हैं छोटे छोटे, ये बच्चे यूजुअली इग्नोर कर देते हैं और इससे बहुत सिंपल क्वेश्चन आते हैं. इसमें आपको मेहनत करनी ही नहीं है, सिर्फ लेक्चर अटेंड करना है और हो गया. Then you don't have to do anything. You only have to attend the lecture. एक दो question solve कर लिए, इसका समझ में आ गया funda क्या है, बस इससे question बन जाएंगे. अगर exam में आया तो आपको आराम से marks मिल जाएंगे. ठीक है, तो objective question बहुत बनते हैं इससे. इसमें लिख लो, unlined alluvial channels should be designed. Unlined alluvial channels should be designed. Should be designed. Should be designed. For a velocity, unlined alluvial channel should be designed for a velocity such that neither the bed and sides of the channel sides are scoured nor silt is deposited and a stable channel or canal is obtained. Such channels. कोई आपसे पूछेगा स्टेबल चैनल या रिज्म चैनल क्या होता है, तो आपको पता होना चाहिए, सच चैनल्स इन विच नाइदर सिल्टिंग नॉर स्काउरिंग टेक्स प्लेस इज कॉल्ड एज स्टेबल और रिज्म चैनल. तो ये स्टेबल चैनल और रिज्म चैनल की डेफिनेशन हो गई. ठीक है, ऐसा चैनल जिसमें ना तो आपकी सिल्टिंग हो ना तो आपकी स्काउरिंग हो, वैसे चैनल को आप बोलते हो रिज्म चैनल और स्टेबल चैनल. तो अनलाइंड एलुवियल चैनल शुड बी डिजाइन फॉर अ वेलोसिटी सच दैट नाइदर द बेड एंड साइड्स आर स्कोर्ड नॉर सिल्ट इज डिपॉजिटेड एंड अ स्टेबल चैनल इज ऑब्टेन. Such a channel is in which neither silting nor scouring takes place is called as stable channel or rhizm channel. ठीक है, and the velocity, and this velocity जहाँ पे आपकी silting और scouring नहीं हो रही है, the velocity of flow which will keep the sediment in suspension, the velocity of flow which will keep the sediment in suspension में रहेगा, silting scouring नहीं होगी तो कोई problem नहीं है, and will not scour the bed and will not scour the bed and sides of the channel is called as critical velocity or non-silting and non-scouring velocity.
यूजुअली इसको डिनोट करते हैं वी नॉट से, वी नॉट से डिनोट किया जाता है, ठीक है। तो ऐसी वेलोसिटी जहाँ पे आपका जो सेडिमेंट है वो सस्पेंशन में रहे, ना तो सिल्टिंग हो ना तो स्काउरिंग हो, वैसी वेलोसिटी को आप क्या बोलते हो, क्रिटिकल वेलोसिटी। तो अगर आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछ लिया कि क्रिटिकल वेलोसिटी क्या होती है तो आपको पता होनी चाहिए। सो दिस इज कॉल्ड एज योर क्रिटिकल वेलोसिटी और नॉन सिल्टिंग एंड नॉन स्काउरिंग वेलोसिटी। सो द वेलोसिटी ऑफ फ्लो विच विल कीप दिस, अगर आपने वेलोसिटी कम प्रोवाइड की तो सेटलमेंट हो जाएगा, सिल्टिंग हो जाएगा। अगर आपने वेलोसिटी बहुत ज़्यादा प्रोवाइड की तो आपका स्काउरिंग हो जाएगा, ठीक है। सिल्टिंग से क्या प्रॉब्लम होगा, उसका डिस्चार्ज कैरिंग कैपेसिटी कम होगा। स्काउरिंग से क्या प्रॉब्लम होगा, इट विल लोअर डाउन द फुल सप्लाई लेवल एंड हेंस लॉस इन द कमांड एरिया। चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं। अब हम पढ़ते हैं कैनेडीज थ्योरी के बारे में, ठीक है। कैनेडीज थ्योरी के बारे में पढ़ते हैं। तो कैनेडीज जो था उसका जो, ये बहुत सी बार आपसे पूछा जाता है कि उसने एक्सपेरिमेंट कहाँ से किए। उसने बहुत साल तक अपर बारी डोब कैनाल सिस्टम में, तो जो उसका एक्सपेरिमेंटल एरिया था, जो रीजन था, वो था अपर बारी डोब कैनाल सिस्टम। ये भी माय डियर एक मार्क का ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन है, ठीक है, कि कैनेडी की जो स्टडी एरिया थी वो कौन सी थी, वो थी अपर बारी डोब कैनाल सिस्टम। यू हैव टू रिमेंबर दिस। ये आपका सेमेस्टर एग्जाम में भी बहुत आता है, कैनेडीज थ्योरी और लेसीज थ्योरी के पॉइंट्स लिखने के लिए, ठीक है। तो जो बच्चे सेमेस्टर्स में हैं उनको भी हेल्प हो जाएगा। मैं आपको कहानी समझा दूंगी, आप उसको पॉइंट वाइज सेमेस्टर में लिख सकते हैं आराम से, क्योंकि उसमें थ्योरेटिकल आता है ना, आपको लिखने आता है। सो अपर बारी डोब कैनाल सिस्टम जो था वो उसका स्टडी एरिया था। तो ये जो कैनेडी थे, ये कैनेडी जो थे, इनका जो रिसर्च एरिया था ये था आपका अपर बारी डोब कैनाल सिस्टम, और ये एग्जीक्यूटिव इंजीनियर थे पंजाब पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट में, ठीक है। तो इन्होंने इस चैनल पे एग्जिस्टिंग कैनाल्स जो भी थे अपर बारी डोब कैनाल सिस्टम के, वहाँ पे स्टडी की और पाया कि बहुत साल तक उन्होंने देखा, ऑब्जर्व किया, और ऑब्जर्वेशन के अकॉर्डिंग, क्योंकि ये थियोरेटिकल कंसेप्ट है, उन्होंने ऑब्जर्वेशन के अकॉर्डिंग बताया कि वहाँ के जो चैनल्स है, वहाँ के जो कैनाल्स, एलुवियल कैनाल्स है, वहाँ पे ना तो सिल्टिंग हो रही है ना तो स्काउरिंग हो रही है, ठीक है। उन्होंने देखा, उनका जो रिसर्च एरिया था वो क्या था, अपर बारी डोब कैनाल सिस्टम। वो कौन थे, वो पंजाब पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट में आपके एग्जीक्यूटिव इंजीनियर थे। तो उन्होंने देखा कि जो अपर बारी डोब कैनाल सिस्टम है, वहाँ के जो एलुवियल कैनाल्स है, वो जो फ्लो कर रहे हैं उसमें बहुत साल से वो ऑब्जर्व कर रहे हैं कि ना तो उसमें सिल्टिंग हो रही है ना तो उन पर स्काउरिंग हो रही है। मतलब वो वाला जो चैनल है, उन्होंने बता दिया कि जिस भी चैनल में अगर आपकी सिल्टिंग और स्काउरिंग नहीं हो रही है, उस चैनल को आप स्टेबल चैनल बोलोगे और रिज्म चैनल बोलोगे। और उन्होंने अपनी ऑब्जर्वेशन के अकॉर्डिंग बताया कि ये जो सिल्ट सपोर्टिंग पावर है, ये जो सिल्ट सपोर्टिंग पावर है, ये बेसिकली आ रहा है, इट इज जनरेटेड फ्रॉम द बॉटम ऑफ द चैनल। इट इज क्यों जनरेट हो रही है, मतलब देखो कैसे बताया उन्होंने, बताया कि सपोज ये आपका चैनल है, इसमें सिल्टिंग और स्काउरिंग नहीं हो रही है, इसका मतलब जो आपका सेडिमेंट है वो सस्पेंशन में है। तो ये जो सिल्ट सपोर्टिंग पावर है ये कहाँ से मिल रहा है, तो सपोज दिस इज योर सेडिमेंट पार्टिकल। क्या हो रहा है, क्योंकि कैनल में या चैनल में आपका पानी फ्लो हो रहा है, पानी फ्लो हो रहा है तो फ्रिक्शन लगेगा, ऑब्वियसली बात है। अगर आपके चैनल में पानी फ्लो हो रहा है तो पानी और जो कैनाल का सरफेस है उसके बीच में फ्रिक्शन लगेगा, और फ्रिक्शन की वजह से क्या हो रहा है कि ईडीज का फॉर्मेशन हो रहा है, और जो वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ ईडीज है वो क्या करेंगे, विल ट्राई टू कीप दिस सेडिमेंट पार्टिकल, इसमें क्या करेगा, एक अपवर्ड फोर्स लगाएगा एंड विल ट्राई टू कीप द सेडिमेंट पार्टिकल इन सस्पेंशन, और ये जो वेट है ये इसमें डाउनवर्ड फोर्स लगाएगा। तो इसके वजह से क्या होगा, एक इक्विलिब्रियम अचीव हो जाएगा और ये जो पार्टिकल है ये सस्पेंशन में रहेगा और आपकी सिल्टिंग और स्काउरिंग नहीं होगी। ये उनका ऑब्जर्वेशन के अकॉर्डिंग स्टेटमेंट था कि ये जो सिल्ट सपोर्टिंग पावर है, इट इज प्रोवाइडेड बाय द ईडीज जनरेटेड फ्रॉम द बॉटम ऑफ द चैनल ड्यू टू फ्रिक्शन बिटवीन द वॉटर फ्लोइंग एंड द चैनल सर्फेस। दिस ईडीज, द वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ ईडीज विल कीप द पार्टिकल विल give a upward force in the sediment particle and the weight will provide a downward force and it will keep the suspension in equilibrium and hence there will be neither silting nor scouring. आ रही है बात समझ में कि ये यहाँ पे क्या होगा? देखो इन्होंने क्या बोला कि आपका बॉटम से ही, चैनल के बॉटम से ही ईडीज जनरेशन होगा। मैं अभी आपसे कैनेडीज थ्योरी का डिसएडवांटेज पूछूंगी, आपको मुझे बताना पड़ेगा। मैं कहानी आपको समझा रही हूँ, आपसे डिसएडवांटेज पूछूंगी, यही सारे ऑब्जेक्टिव के क्वेश्चंस बनते हैं। छोटे छोटे जो थियोरेटिकल क्वेश्चंस है, जो थियोरेटिकल पार्ट है, जो मैं आपको बार बार बता रही हूँ, ये अगर आप ध्यान नहीं दे रहे हो यहीं से आपके क्वेश्चंस बन जाते हैं, ठीक है। तो देखिए अच्छे से समझिए कि ये जो सिल्ट सपोर्टिंग पावर है ये कहाँ से आ रहा है, आपका ईडीज के जनरेशन की वजह से। और ये जो ईडीज जो जनरेट हो रही है ये इन्होंने बताया सिर्फ बॉटम से ली है, इन्होंने साइड ऑफ द चैनल से नहीं ली, जबकि साइड्स में भी फ्रिक्शन होगा, होगा नहीं होगा,
होगा, ऑब्वियसली होगा. तो इन्होंने बताया कि सर बॉटम से जो ईडीज जनरेट हो रही है वो एक अपवर्ड फोर्स लगाएगी, और क्योंकि वेट है इसका ये डाउनवर्ड फोर्स लगाएगा. ये जो आपका सेडिमेंट है ये सस्पेंशन में रहेगा, और इसके वजह से आपकी चैनल में ना तो सिल्टिंग होगी ना ही स्काउरिंग होगी. और जो वेलोसिटी आपने प्रोवाइड की है, जिस वेलोसिटी से वो सफिशियंट ईडीज का जनरेशन हो रहा है, उस वेलोसिटी को उन्होंने बोला क्रिटिकल वेलोसिटी. और उसकी इन्होंने इक्वेशन दी, उसकी इक्वेशन दी, क्या दी उसकी इक्वेशन, 0.55 y टू द पावर 0.64. वो किसके लिए थी, अपर बारी डोप कैनाल सिस्टम के लिए. लेकिन अगर आपको कहीं और अप्लाई करनी है, थ्रू आउट द इंडिया उन्होंने एक मॉडिफिकेशन फैक्टर दिया, और वो था ये वी नॉट की वैल्यू क्या है, क्रिटिकल वेलोसिटी, ये आपका डेप्थ ऑफ फ्लो है. तो उन्होंने दे दिया कि 0.55 अगर आपको कहीं पे भी लगानी है, m एक क्रिटिकल वेलोसिटी रेशियो दे दिया, मॉडिफिकेशन फैक्टर दे दिया, y टू द पावर 0.64. सो m इज योर v नॉट इज योर क्रिटिकल वेलोसिटी. सो v नॉट इज योर क्रिटिकल वेलोसिटी, ये आपको याद रखना है. ये एम्पेरिकल है, इसका कोई डेरिवेशन नहीं है. आपको ये वैल्यू याद रखनी पड़ेगी. गेट में एक आध बार इसमें से एक मार्क का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ गया, एक या दो बार आया है, दो या तीन बार आया है, आप देख सकते हैं. आपको m की वैल्यू गिवन है, y की वैल्यू गिवन है, आपको क्रिटिकल वेलोसिटी बाय यूजिंग द कैनेडीज थ्योरी निकालने बोला है. तो इसमें सिर्फ एकमात्र फॉर्मूला है जो आपको याद रखना है, ठीक है. इसमें ये जो है एकमात्र फॉर्मूला है जो आपको याद रखना है ये. और इसमें अगर आपको कहीं और अप्लाई करना है, ये अपर बारी डोप कैनाल सिस्टम्स के लिए था, अगर आपको किसी और चैनल के लिए अप्लाई करना है तो आपको एक m से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. और ये जो m होता है ये होता है आपका क्रिटिकल वेलोसिटी रेशियो, इसको आप बोलते हो क्रिटिकल वेलोसिटी रेशियो. और इसकी वैल्यू जो होती है ये ग्रेटर देन 1 होती है फॉर कोर्स ग्रेन सॉइल और लेस देन 1 होती है फॉर फाइन ग्रेन सॉइल. तो कोर्स ग्रेन सॉइल के लिए यूजुअली 1 से 1.2 होती है, और फाइन ग्रेन सॉइल के लिए 0.7 से लेके 1 तक होती है. सो फाइन ग्रेन सॉइल के लिए लेस देन 1 होती है, और कोर्स ग्रेन सॉइल के लिए ग्रेटर देन 1 होती है. सो दिस इज योर, ये टाइप ऑफ द सॉइल पे डिपेंड करती है, ठीक है. सो क्रिटिकल वेलोसिटी रेशियो बोलते हैं इसको, एंड दिस इज द फॉर्मूला फॉर फाइंडिंग आउट द क्रिटिकल वेलोसिटी विच विल help to keep the sediment in suspension. So, जब अगर आपके पास ये critical velocity होगी तो आपके channel में ना तो silting होगी ना ही scouring होगी. और यही theory जो है ये Kennedy's ने दी थी. उन्होंने क्या बताया कि EDs का generation होगा क्योंकि पानी flow कर रहा है. जब EDs का generation होगा तो उसका जो vertical component होगा वो एक upward force लगाएगा, और जो उसका weight है वो downward force लगाएगा. And this will help to keep the sediment in suspension. And this for the velocity in which when the velocity is sufficient to generate the ED, that velocity is called as your critical velocity. और इसकी value जो होती है 0.55 y to the power 0.64. And अगर आपको कहीं और apply करना है तो m की m से multiply कर दोगे. m क्या होता है, आपका critical velocity ratio होता है, which depends upon the type of the soil. अगर coarse grain soil है तो m की value greater than 1 होगी, अगर fine grain soil है तो m की value less than 1 होगी. अब बताइए, किसी बच्चे को कोई doubt है क्या Kennedy's theory में? उनका रिसर्च एरिया क्या है, अपर बारी डोप कैनाल सिस्टम, ठीक है. हेलो राहुल, वेद राहुल, एनीवन इज हैविंग एनी डाउट फॉर दिस पर्टिकुलर कैनेडीज थ्योरी? अब आप मुझे डिसएडवांटेज बताओगे, इसके डिसएडवांटेज भी आपसे पूछे जाते हैं, अब आप बताओगे इसके डिसएडवांटेज क्या है. बोल दो भाई, डाउट है कुछ, कोई पॉइंट रिपीट करना है, कैनेडीज थ्योरी फिर से बतानी है? बोलिए भाई, नोट्स चाहिए इसके कि समझ में आ गया आपको? नोट्स चाहिए कि समझ में आ गया जो भी मैंने बताया? नोट्स नॉट रिक्वायर्ड ना. चलिए, तो देखो इसमें आपको क्रिटिकल वेलोसिटी की वैल्यू, अब आप मुझे इसके डिसएडवांटेजेस बताइए. अच्छा, पहले मैं आपको डिज़ाइन स्टेप्स लिखवा देती हूँ. पहले डिज़ाइन स्टेप्स लिख लीजिए, फिर मैं इसके डिसएडवांटेजेस आपको बता देती हूँ, ठीक है. डिज़ाइन स्टेप्स लिख लीजिए, फिर उसके बाद मैं आपको इसके डिसएडवांटेजेस पूछूंगी, क्योंकि डिसएडवांटेजेस पे भी थियोरेटिकल क्वेश्चन बन जाते हैं. फिर हम वो कर लेंगे लेसीज और कैनेडीज थ्योरीज का, वो कर लेंगे हम कंपैरिजन, ठीक है. सो डिज़ाइन स्टेप्स, डिजाइन स्टेप्स क्या होता है? सबसे पहले फॉर अ गिवन डिस्चार्ज वैल्यू आपको एक ट्रायल डेप्थ को अज्यूम करना पड़ेगा, और फिर वेलोसिटी फाइंड आउट करनी पड़ेगी, ठीक है. सो लिख लीजिएगा, फॉर अ गिवन डिस्चार्ज
For a given discharge value, assume a suitable trial depth. Assume a suitable trial depth. Assume a suitable trial depth and find critical velocity. And find critical velocity. Assume a suitable trial depth and find critical velocity. जिसमें ना तो silting होगी ना ही scouring होगी. Okay, that velocity where silting sound. ये मैंने लिखा दिया है, मैं नहीं लिख रही हूँ यहाँ पे, ठीक है. So V naught is equal to m into 0.55 y to the power 0.64. ठीक है, m की वैल्यू क्या होगी, मैंने आपको बता दिया. m की वैल्यू ग्रेटर देन 1 होगी जब आपका कोर्स ग्रेन सॉइल होगा. तो यहाँ पे नोट डाउन कर लीजिएगा, m की वैल्यू ग्रेटर देन 1 होगी जब आपका कोर्स ग्रेन सॉइल होगा. m की वैल्यू लेस देन 1 होगी जब आपका फाइन ग्रेन सॉइल होगा. नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट क्या, सबसे पहले आपने वी नॉट कैलकुलेट कर लिया. फिर नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, फ्रॉम द अबव. अब आप इसमें से डिस्चार्ज आपको गिवन है, वेलोसिटी गिवन है, तो आप क्या निकाल सकते हो, एरिया. सो फ्रॉम द अबव वी नॉट एंड गिवन डिस्चार्ज, फ्रॉम द अबव वी नॉट एंड गिवन डिस्चार्ज, कैलकुलेट द एरिया, कैलकुलेट द एरिया रिक्वायर्ड as following. Calculate the area required as following. So area required is equal to q divided by v naught. So this will give you the value of area. Area required is equal to q divided by v naught. अब देखो आपका area आ गया, अब आप क्या करोगे, dimensions निकाल लोगे उसके. यहाँ पे हम Lacey's theory नहीं discuss कर रहे अभी, इसके फिर आप dimensions निकाल लोगे, ठीक है. So find the dimension. आपको channel को trapezoidal channel assume करना है, ठीक है. In case of Kennedy's theory, you have to assume the channel as trapezoidal channel. So find dimension of the channel by assuming it as trapezoidal channel. ठीक है, इसका हाफ हॉरिजॉन्टल इज टू वन वर्टिकल का आपको स्लोप लेना है और आपको डायमेंशन फाइंड आउट करना है, ठीक है. देखो आपने एरिया निकाल लिया तो आप डायमेंशन भी निकाल सकते हो. उसके बाद आप क्या करोगे, फाइंड द हाइड्रोलिक रेडियस, कैलकुलेट द हाइड्रोलिक रेडियस, कैलकुलेट द हाइड्रोलिक रेडियस. आपको डायमेंशन मिल गया तो आप पेरीमीटर और एरिया तो फाइंड आउट कर ही सकते हो. एरिया आपने फाइंड आउट कर लिया, डायमेंशन अगर आप अज्यूम कर लोगे तो आप पेरीमीटर भी फाइंड आउट कर सकते हो. फिर आप क्या करोगे, कैलकुलेट द हाइड्रोलिक रेडियस फॉर द अबव क्रॉस सेक्शन. हाइड्रोलिक रेडियस क्या होता है आपका, एरिया बाय वेटेड एरिया बाय पेरीमीटर. जब आपको हाइड्रोलिक रेडियस मिल जाएगा फिर आप क्या करोगे, मीन वेलोसिटी फाइंड आउट कर लोगे बाय यूजिंग मैनिंग्स एंड चेजीज इक्वेशन. तो इन्होंने, कैनेडीज ने मीन वेलोसिटी फाइंड आउट करने के लिए भी अपनी इक्वेशन नहीं दी है. और अगर आपकी मीन वेलोसिटी जो है वो क्रिटिकल वेलोसिटी के बराबर हो जाएगी तो आपका जो आपने ट्रायल डेप्थ अज्यूम की थी वो आपकी सही निकल हो जाएगी और वही वेलोसिटी आपकी क्रिटिकल वेलोसिटी हो जाएगी. अदरवाइज आपको फिर से दूसरी ट्रायल डेप्थ लेनी पड़ेगी, ठीक है. तो आपने सबसे पहले आर कैलकुलेट कर लिया, फिर उसके बाद मतलब आर कैलकुलेट करने के बाद, सो यूजिंग आर कैलकुलेट द मीन वेलोसिटी, calculate the mean velocity by using Manning's and Chasez equation. So V is equal to C under root RS or V is equal to 1 by N R to the power 2 by 3 S to the power 1 by 2. और Manning's और Chasez दोनों ही use कर सकते हो, लेकिन Kennedy's ने recommend की थी Chasez equation. और ये जो C की value है वो जो आपका Cutter's formula से आता है ना, ये जो सी की वैल्यू है इसको आपको कटर्स फॉर्मूले से नोट डाउन करनी है. सो सी इज इक्वल टू 1 बाय एन प्लस 23 प्लस 0.00155 बाय एन. ये फॉर्मूला आपने देखा होगा, कटर्स इक्वेशन लंबा सा फॉर्मूला, 155 बाय एस लंबा सा फॉर्मूला होता है, ठीक है. तो इससे निकालने बोला है उसने. तो 1 प्लस 23 प्लस 0.0155 बाय एस, एस इज योर बेड स्लोप, इंटू अंडर रूट एन अपॉन, एन जो होता है ये होता है कटर्स रगोसिटी कोफिशियंट, एन अपॉन अंडर रूट आर. तो ये जो होता है ये होता है सी की वैल्यू, ठीक है. आपको याद करनी है, आप मुझसे पूछेंगे तो मैं बोलूँगी नहीं याद करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बताया है उसने इसलिए मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया. उन्होंने बताया है कि मैनिंग्स के बदले आप चेजीज यूज़ करो, ठीक है. और अगर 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 आपका जो मीन वेलोसिटी है
वो इक्वल टू वी नॉट आ जाता है, तो जो आपकी ट्रायल डेप्थ है वो करेक्ट है, ट्रायल डेप्थ जो है वो करेक्ट है. अगर नहीं आता है इक्वल तो आपको फिर से ट्रायल डेप्थ करनी है और फिर से पूरे डिज़ाइन स्टेप्स को रिपीट करना है. आया समझ में? तो ये पूरा थियोरेटिकल कंसेप्ट है, मैं फिर से एक बार बता देती हूँ कि आपको डिज़ाइन कैसे करनी है. सबसे पहले आपको डिस्चार्ज, आपको पता होगा कि कितना डिस्चार्ज आपको लेके जाना है, तो डिस्चार्ज वैल्यू के लिए आप एक ट्रायल डेप्थ अज्यूम करोगे और क्रिटिकल वेलोसिटी की वैल्यू को फाइंड आउट करोगे. ठीक है, सबसे पहले क्या करोगे, यही इंपॉर्टेंट है, ये एक ही फॉर्मूला है कैनेडीज थ्योरी में, सिर्फ एक ही फॉर्मूला है बेटा. मैनिंग्स और चेजीज इक्वेशन तो आपको याद ही है, तो इसके लिए इन्होंने बताया कि आपको क्या करना है, क्रिटिकल वेलोसिटी फाइंड आउट करना है एक ट्रायल डेप्थ को अज्यूम करके. फिर क्या करोगे, जो भी आपको वी नॉट और गिवन डिस्चार्ज है वहाँ से आप एरिया निकालोगे. और ये जो कैनेडीज का जो चैनल होता है ये ट्रेपेजॉइडल चैनल होता है, हाफ हॉरिजॉन्टल इज टू वन वर्टिकल इसका स्लोप रहता है. फिर यहाँ से आप डायमेंशंस निकालोगे, फिर आप हाइड्रोलिक रेडियस निकालोगे. तो दिस इज योर हाइड्रोलिक रेडियस. हाइड्रोलिक रेडियस निकालने के बाद आप क्या करोगे, मीन वेलोसिटी कैलकुलेट करोगे. अगर आपकी मीन वेलोसिटी जो आपकी क्रिटिकल वेलोसिटी के इक्वल आ जा रही है तो आपकी जो अज्यूम ट्रायल डेप्थ है वो करेक्ट है. अगर नहीं इक्वल आ रही है तो आपको क्या करना पड़ेगा, फिर से दूसरी ट्रायल डेप्थ लेनी पड़ेगी और फिर से प्रोसीजर को रिपीट करना पड़ेगा. लेकिन ये कैनेडीज ने कहा है कि चेजीज इक्वेशन यूज करना उसने प्रिफर किया है और सी की वैल्यू जो है वो कटर्स इक्वेशन से या कटर्स फॉर्मूला से निकालनी है. सो दिस इज योर कटर्स फॉर्मूला. ठीक है, ये आपको याद रखना है क्या? नहीं, जरूरत नहीं है इसको याद रखने की. होता है याद तो अच्छी बात है, बट इट इज़ नॉट रिक्वायर्ड. एनीवेज आप याद करोगे, आपको याद नहीं रहेगा ये इतना बड़ा फॉर्मूला. ठीक है, कोई डाउट है इसमें तो बताइए, कोई सा पॉइंट रिपीट करना है तो बताइए. एक क्वेश्चन मैं आपको करा दूंगी इसका, तो आपको समझ में आ जाएगा. देखो, आपको ये गेट में ऐसा क्वेश्चन आएगा नहीं, पहली बात तो. ठीक है, क्योंकि आपको ट्रायल डेप्थ अज्यूम करनी है, बहुत ज़्यादा इसमें वो है, तो इसमें ये नहीं आएगा. अगर देखो, एक ये ट्रिक होती है कि वी नॉट अगर आपका लेस देन वी आ रहा है तो आपको जो ट्रायल डेप्थ है जितनी आपने ली थी उससे ज्यादा लेनी है, क्योंकि आपकी वी नॉट कम आ रही है, राइट? तो आप ट्रायल डेप्थ को ज्यादा अज्यूम करोगे. ये कॉमन सेंस के ऊपर आप कर सकते हो. तो ये आपका गेट में ऐसा ट्रायल डेप्थ लेके हिट एंड ट्रायल वाला तो आएगा नहीं. तो कैसा क्वेश्चन बन सकता है वो मैं आपको एक करवा देती हूँ. एनीवेज, अगर आपका गेट में अभी तक जो भी क्वेश्चन आया, सीधा आपको एम की वैल्यू गिवन होता है और आपको वाई की वैल्यू, ट्रायल डेप्थ की वैल्यू गिवन रहता है और आपको बोलता है क्रिटिकल वेलोसिटी निकालो. तो आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए, ये वी नॉट का फॉर्मूला जो है ये आपको याद होना चाहिए, 0.55 एम इंटू वाई टू द पावर 0.64, ये आपको याद होना चाहिए. कैनेडीज थ्योरी में यही एक इंपॉर्टेंट चीज़ है. और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि इसका जो रिसर्च एरिया था वो क्या था, अपर बारी डोब कैनाल सिस्टम, जो कि पंजाब में है. ठीक है, तो इसमें किसी को कोई डाउट है क्या तो बताइए, कोई पॉइंट रिपीट करना है तो बताइए, फिर हम लेसीज थ्योरी डिस्कस करेंगे. उसके पहले आप मुझे डिसएडवांटेजेस बताओगे इसके, कैनेडीज थ्योरी के वेरियस डिसएडवांटेजेस है वो क्या क्या डिसएडवांटेजेस है वो बताइए, या लिमिटेशंस क्या क्या है. बोल दो भैया, दिख रहे हो आप सब मेरे को, कुछ समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, चीजें समझ में आ रही है, कहानी समझ में आ रही है नहीं आ रही है? बोलो भाई, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? एनी डाउट? एनी वन इज हैविंग एनी डाउट? अच्छे से समझ में आ गया? देखो, जहाँ पे मेरे को लगा कि नोट्स देने चाहिए थे वहाँ पे मैंने आपको लिखवा दिया है, डिज़ाइन स्टेप्स भी आपको लिखवा दिए. चलिए, अगर आपको क्लियर हो गया आप सब बच्चों को, तो मुझे लिमिटेशंस बताइए, लिमिटेशंस ऑफ कैनेडीज थ्योरी. व्हाट आर द वेरियस लिमिटेशंस ऑफ कैनेडीज थ्योरी? लिमिटेशंस बताइए क्या क्या होंगे, फिर हम आगे की लेसीज थ्योरी डिस्कस करेंगे. पहले इसमें लिमिटेशंस बता दीजिए क्या क्या है. What are the various limitations of Kennedy's theory? एक आध तो बता दीजिए, फिर मैं आगे का डिस्कस करूंगी. एक तो मैंने आपको थ्योरी पढ़ाते हुए ही बता दिया है ना, एक लिमिटेशन तो मैंने आपको थ्योरी पढ़ाते हुए ही बता दिया था. वन लिमिटेशन आई हैव टोल्ड यू वाइल टेलिंग यू द थ्योरी इटसेल्फ. बोलिए भाई, क्या लिमिटेशन होगा? पहला लिमिटेशन क्या है कि कैनेडीज ने आपको बताया कि ईडीज जो है वो जनरेट होती है बॉटम से ही, जबकि आपकी ईडी साइड से भी जनरेट हो सकती है. सो दिस वाज द फर्स्ट डिसएडवांटेज ऑफ कैनेडीज थ्योरी. सेकंड डिसएडवांटेज क्या है कि कैनेडीज ने
मीन वेलोसिटी के लिए अपना खुद का फॉर्मूला नहीं दिया और उन्होंने बोल दिया कि मैनिंग्स और चेजीज इक्वेशन यूज कर लीजिए. तो जो जो लिमिटेशंस मैनिंग्स और चेजीज इक्वेशंस थी वो कैनेडीज थ्योरी की भी लिमिटेशन बन गई. ठीक है, जो भी आपकी मैनिंग्स और चेजीज इक्वेशंस की लिमिटेशन थी वही आपकी लिमिटेशन हो गई किसकी, कैनेडीज और कैनेडीज थ्योरी की भी. तो सबसे पहली बात तो ऐसा जरूरी नहीं है कि ईडीज जो है वो बॉटम से ही डेवलप होगी, साइड से भी डेवलप हो सकती है ईडीज, उनको उन्होंने कंसिडर ही नहीं किया. दूसरा लिमिटेशन ये कि उन्होंने आपको सिर्फ ये बताया कि जो मतलब उन्होंने ये बोला कि मीन वेलोसिटी ऑफ कैनेडीज और सॉरी मैनिंग्स और चेजीज इक्वेशन से निकाल लीजिए, उन्होंने अपना फॉर्मूला नहीं दिया. तो जो भी लिमिटेशंस मैनिंग्स इक्वेशंस कटर्स फॉर्मूला और चेजीज इक्वेशन की थी वो सारी लिमिटेशंस कैनेडीज थ्योरी की भी हो गई. ऑल्सो इन्होंने सिल्ट चार्ज और सिल्ट ग्रेड के बारे में कोई भी बात नहीं की. हमने बताया ना कि सेडिमेंट कंसेंट्रेशन या सिल्ट कंसेंट्रेशन पे डिपेंड करता है, क्वांटिटी ऑफ सिल्ट पे डिपेंड करता है, साइज ऑफ द सिल्ट पे, तो उसकी तो उन्होंने कोई बात ही नहीं की. और m की वैल्यू रैंडमली सेलेक्ट कर दी, m की वैल्यू रैंडमली आर्बिटरली लेने को बोल दिया, जबकि इसके लिए भी उनको प्रॉपर रिलेशनशिप देना चाहिए था. विड्थ और डेप्थ का कोई रेशियो का इंपॉर्टेंस नहीं बताया, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है अगर आपको चैनल को डिजाइन करना है. सो ये सारे जो है ये इनके डिसएडवांटेजेस है ना. तो इन्होंने क्रिटिकल वेलोसिटी रेशियो के लिए भी कोई मैथमेटिकल रिलेशनशिप नहीं बताया, रैंडमली आर्बिटरली वैल्यू लेने को बोल दी, ये सिल्ट फैक्टर सिल्ट ग्रेड सिल्ट चार्ज इसको कोई कंसिडरेशन नहीं दिया, डेप्थ और विड्थ रेशियो का भी कोई इंपॉर्टेंस नहीं बताया जबकि वो इंपॉर्टेंट है. सो दिस आर द वेरियस लिमिटेशंस ऑफ कैनेडीज थ्योरी. ठीक है, तो दिस आर द वेरियस लिमिटेशंस ऑफ कैनेडीज थ्योरी. अब हम पढ़ेंगे लेसीज थ्योरी के बारे में. इसमें किसी को कोई डाउट है, ये लिमिटेशन से भी आपको कोई कोई क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कभी कभी. ठीक है, तो सिल्ट कॉन्सेंट्रेशन सिल्ट गेट आप देख रहे हो ना, बहुत ही मतलब बहुत ही छोटी सी थ्योरी थी, बहुत ही मतलब आपको एकदम ही अप्रॉक्सीमेट वैल्यू दी है, उन्होंने कुछ दिया ही नहीं है. सारी चीज़ें इधर उधर से कि ये अज्यूम कर लो ये अज्यूम कर लो, सिर्फ एक ही फॉर्मूला है, बाकी सारी चीज़ें आपको अज्यूम करके चलनी है. तो इसीलिए इसके बहुत सारे लिमिटेशंस है. फिर आता है आपका लेसीज थ्योरी. तो लेसीज थ्योरी में जो कैनेडीज थ्योरी जो दी गिवन थी, जो एग्जिस्टिंग कैनाल्स थे जिनका डिज़ाइन कैनेडीज थ्योरी ने दिया था, उन्होंने उनको फिर से पढ़ा और फिर उन्होंने अपनी थ्योरी दी. उन्होंने कुछ कुछ फॉर्मूले दिए, उन्होंने सिल्ट ग्रेड सिल्ट चार्ज को कंसीडर किया है, फिर वेलोसिटी निकाल के बताई है, फिर वैसे ही उसमें भी आपको सारी चीज़ें फाइंड आउट करनी. तो उसमें बेड स्लोप का भी फॉर्मूला दिया है, इसमें बेड स्लोप का भी फॉर्मूला गिवन नहीं है. उन्होंने वेलोसिटी का भी अपना फॉर्मूला दिया है, इसमें वो भी आपको गिवन नहीं है. ठीक है, क्लियर हो गया. आप लेसीज थ्योरी पढ़े. देखो कैनेडीज थ्योरी में हमने क्या क्या देखा कि कैनेडी जो है वो बताते हैं कि कहाँ उन्होंने रिसर्च की थी, अपर बारी डोप कैनाल सिस्टम में. उन्होंने बताया कि जो ईडीज का जनरेशन है वो सिर्फ बॉटम ऑफ द चैनल होगा, साइड से नहीं होगा. तो वो जो ईडीज है वो क्या करेगा, जो ईडीज के वजह से एक वर्टिकल कंपोनेंट लगेगा जो कि उसको अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करने की कोशिश करेगा, लेकिन जो वेट कंपोनेंट होगा वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव करने की कोशिश करेगा. तो जो आपका सेडिमेंट है वो सस्पेंशन में रहेगा. अगर आपका सेडिमेंट सस्पेंशन में रहेगा ना तो आपकी सिल्टिंग होगी ना ही आपकी स्कॉरिंग होगी, और उसी वेलोसिटी को आप बोलते हो क्रिटिकल वेलोसिटी, और उनका उन्होंने फॉर्मूला दिया है. फिर हमने वेरियस डिजाइन स्टेप्स देखे और फिर हमने लिमिटेशंस ऑफ कैनेडीज थ्योरी देखा. चलिए अब नेक्स्ट हम देखते हैं लेसीज थ्योरी. मैं आपको इसके बारे में पूरा बता देती हूँ, नहीं तो रात टाइम हो जाएगा और हम सॉल्व नहीं कर पाएंगे. इसके क्वेश्चंस बहुत सिंपल आते हैं, आप कर लीजिएगा सॉल्व. या तो मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एक मतलब क्वेश्चन सीरीज ले आऊँगी, वहाँ पे मैं इसको डाल दूंगी. ठीक है, जब आपका इरीगेशन पूरा हो जाएगा पार्ट बाय पार्ट, मैं थोड़ा थोड़ा इरीगेशन का पार्ट आपको पढ़ा दूंगी. एटलीस्ट गेट के लिए जितना चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो तो मैं आपको सिखा दूंगी. ठीक है, यहाँ पे हमारा जो कोर्स चल रहा है सॉइल के साथ साथ आप इरीगेशन भी थोड़ा बहुत पढ़ते रहिए. राइट, तो आप मेरे लेक्चर अटेंड कर लीजिए, उसके बाद आपको ज़रूरत नहीं है फिर से इसको पढ़ने की. तो लेसीज थ्योरी क्या होता है, इसमें इतने ज़्यादा क्वेश्चंस बनते नहीं है, मैं टॉपिक डिस्कस कर लेती हूँ नहीं तो लेसीज रह जाएगा. ठीक है, क्वेश्चन कराने के चक्कर में आपका लेसीज जो है वो रह जाएगा. तो लेसीज मैं आपको बता देती हूँ. अब देखो लेसीज जो था ये भी आपका यूपी इरीगेशन डिपार्टमेंट में एग्जीक्यूटिव इंजीनियर था. ठीक है, सो ही वॉज ऑल्सो एन एग्जीक्यूटिव इंजीनियर इन द यूपी इरीगेशन डिपार्टमेंट. ही स्टडीड द एग्जिस्टिंग कैनल्स विच वर डिजाइन बाय लेसीज. ठीक है, इन्होंने क्या किया, एग्जिस्टिंग कैनाल्स जो थे जो कैनेडीज ने डिज़ाइन किए थे. सो ही स्टडीड द एग्जिस्टिंग कैनाल्स डिजाइंड बाय कैनेडी एंड फाउंड सर्टन ड्रॉबैक्स. उन्होंने ड्रॉबैक्स फाउंड आउट किए और उन्होंने बताया कि अगर
चैनल में सिल्टिंग और स्काउरिंग नहीं हो रही है। जैसा कि कैनेडी ने कहा था कि अगर एक कैनाल में सिल्टिंग और स्काउरिंग हो रही है तो वो जो कैनाल होगा, सिल्टिंग और स्काउरिंग नहीं हो रही है तो वो उसको उन्होंने डिक्लेयर कर दिया स्टेबल कैनल। बट लेसी ने कहा अगर चैनल में सिल्टिंग और स्काउरिंग नहीं हो रही है तो भी वो चैनल जो है वो स्टेबल चैनल नहीं कहलाएगा। उसके लिए उन्होंने तीन रिज्म स्टेजेस डिवाइड किए। एक होता है इनिशियल रिज्म, एक होता है ट्रू रिज्म और एक होता है आपका फाइनल रिज्म। फिर उन्होंने डिज़ाइन स्टेप्स दी। ठीक है, तो लेसीज थ्योरी ने क्या बताया, उन्होंने जो भी एग्जिस्टिंग कैनाल सिस्टम्स थे जिसकी थ्योरी गिवन बाय कैनेडीज थी, उन्होंने उनकी फिर से स्टडी की एंड फाउंड वेरियस ड्रॉबैक्स। उन्होंने बहुत सारे ड्रॉबैक्स फाइंड आउट किए और फिर उनको उन्होंने ये बताया कि अगर आपका चैनल जो है उसमें सिल्टिंग स्काउरिंग नहीं हो रही है, इफ़ योर चैनल इज़ नॉट हैविंग सिल्टिंग एंड स्काउरिंग, तो कैनेडी ने क्या किया था, उसी को स्टेबल कैनल बता दिया था। बट इन्होंने क्या कहा कि अगर सिल्टिंग स्काउरिंग नहीं हो रही है तो भी वो आपका चैनल जो है वो रिजिम में नहीं होगा, वो स्टेबल चैनल नहीं होगा। और उन्होंने आपको क्या किया, तीन रिजिम कंडीशंस डिफाइन की। तो लेसीज ने तीन रिजिम कंडीशन बताई, एक होती है आपकी ट्रू रिजिम, एक होती है आपकी ट्रू रिजिम, एक होती है आपकी इनिशियल रिजिम और एक होती है आपकी फाइनल रिजम। ठीक है, तो ये मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर देती हूँ और फिर हम इसमें आपको डिज़ाइन के जो फॉर्मूलेज है वो आपको याद करना है। बहुत सी बार आपको स्काउट डेप्थ निकालने आ जाती है, तो लेसीज ने स्काउट डेप्थ का फॉर्मूला दिया है, वो फॉर्मूले पे बहुत सी बार क्वेश्चन आ जाता है, यूजुअली उसी फॉर्मूले पे आता है। कभी कभी आपको बोल देता है कि हाइड्रोलिक रेडियस निकाल लीजिए लेसीज के फॉर्मूले से, या लेसीज का फॉर्मूला यूज करके वेलोसिटी की वैल्यू निकाल लीजिए। तो इसके जो डिजाइन स्टेप्स है वो भी हम देखेंगे और ये जो वेरियस टाइप्स के रिजिम जो है इन्होंने डिफाइन किए हैं वो भी हम देखेंगे। तो लेसीज की थ्योरी मतलब आपको समझ में आया। सबसे पहले लेसी जो थे वो क्या थे, यूपी इरीगेशन डिपार्टमेंट में एग्जीक्यूटिव इंजीनियर थे। उन्होंने एग्जिस्टिंग कैनाल्स, he studied the existing canals which were designed by Kennedy's and found various drawbacks. Then what he concluded, उन्होंने क्या कंक्लूड किया, उन्होंने बोला कि भाई अगर आपके चैनल में या कैनाल में सिल्टिंग स्काउरिंग नहीं हो रही होगी तो भी आप डायरेक्टली उस चैनल को स्टेबल चैनल नहीं बोलोगे, उस चैनल को आप स्टेबल चैनल नहीं बोलोगे। उसके लिए उन्होंने तीन रिज्म कंडीशन डिफाइन की, एक होता है आपका ट्रू रिज्म, एक होता है इनिशियल रिज्म और एक होता है आपका फाइनल रिज्म। तो ये जो ट्रू रिज्म होता है माय डियर, इसमें क्या होता है कि ये जो ट्रू रिज्म होता है इसमें आपका एक ही पर्टिकुलर चैनल आएगा, मतलब फॉर अ पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ डिस्चार्ज, फॉर अ पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ सिल्ट कॉन्सेंट्रेशन, आपको एक पर्टिकुलर चैनल क्रॉस सेक्शन मिलेगा, जो कि बहुत ही आइडियल कंडीशन है। और इस ये आइडियल कंडीशन जो है ये कभी भी प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होती है। तो जो लेसी की थ्योरी है वो ट्रू रिज्म के लिए वैलिड नहीं है। इसमें क्या होता है, ट्रू रिज्म जो है ये बहुत आइडियल कंडीशन है। आइडियल कंडीशन मतलब इसमें डिस्चार्ज आपका कॉन्स्टेंट है, सिल्ट ग्रेड, सिल्ट चार्ज आपका कांस्टेंट है, मतलब जितना अमाउंट, जितना क्वांटिटी ऑफ सिल्ट है वो सेम रहेगा। आप बताइए अनलाइंड कैनाल में क्वांटिटी ऑफ सिल्ट सेम रहेगा क्या, नहीं, थोड़ा बहुत तो इरोजन होगा ही, तो उसके वजह से क्वांटिटी ऑफ सिल्ट भी कांस्टेंट नहीं रहेगा। तो उन्होंने बताया कि उसके लिए एक पर्टिकुलर चैनल सेक्शन होगा जिसमें आपका पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ डिस्चार्ज, पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ बेड स्लोप, पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ विड्थ, पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ सिल्ट चार्ज के लिए आपका जो चैनल है वो डिजाइन करोगे, तो वो होगा आपका ट्रू रिज्म में, जबकि ये जो है ये कभी भी प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होता है। ठीक है, फिर उन्होंने डिफाइन की इनिशियल रिज्म की कंडीशन। तो जैसे ही आपका जो कैनाल है वो सर्विस में आता है, जैसे ही आपका कैनाल वर्किंग कंडीशन में आता है और वो जो रिज्म अटेंड करता है उसको आप बोलते हो इनिशियल रिज्म। इस केस में क्या होता है कि आपका जो डेप्थ और बेड स्लोप है वो सिर्फ वेरी करता है, बाकी पैरामीटर्स जो है वो कॉन्स्टेंट रहते हैं। सिर्फ डेप्थ और विड्थ का जब रिलेशनशिप, जब डेप्थ और विड्थ चेंज होते हैं वो हो सकता है बाद में और भी चेंज होंगे, बट जब खाली डेप्थ और विड्थ में चेंजेस पाए जाते हैं तब जो आपको रिज्म कंडीशन मिलती है वो मिलती है आपको इनिशियल रिज्म। फाइनल रिज्म क्या होता है, जब ऑल द पैरामीटर्स आर इक्वली फ्री टू वैरी, जब सारे पैरामीटर्स जो है वो फ्री टू वैरी हो गए और जब वो स्टेबिलिटी अटेंड करेगा चैनल, जब सारी चीज़ें आप वैरी करने दे रहे हो, डेप्थ, विड्थ, बेड स्लोप, सारी चीज़ें आप वैरी करने दे रहे हो, तब जब आपका जो चैनल है जो आपकी रिज्म कंडीशन अटेंड करेगा उसको आप बोलते हो फाइनल रिज्म। और इन केस ऑफ लेसी थ्योरी उन्होंने बताया कि जो आपका चैनल है वो एक सेमी एलिप्टिकल शेप अज्यूम कर लेगा, सेमी एलिप्टिकल शेप अज्यूम कर लेगा इन केस ऑफ फाइनल रिज्म। तो देखो ट्रू रिज्म क्या होता है, ये एक प्रैक्टिकल सिचुएशन नहीं है, ये बहुत ही ज़्यादा आइडियल सिचुएशन है। इसमें क्या होगा कि आपका जो है फॉर अ पर्टिकुलर डिस्चार्ज वैल्यू, फॉर अ पर्टिकुलर सिल्ट वैल्यू, फॉर अ पर्टिकुलर टाइप ऑफ सिल्ट, आपका एक पर्टिकुलर चैनल होगा, एक पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन मिलेगा, जो कि बहुत ही आइडियल कंडीशन है और आपको ये कंडीशन नहीं मिलती है। ये इसीलिए लेसीज थ्योरी जो है इसके लिए वैलिड नहीं है। इनफैक्ट लेसीज थ्योरी इनिशियल रिज्म के लिए भी वैलिड नहीं है, लेसीज थ्योरी सिर्फ
फाइनल रीजन के लिए वैलिड है. तो इनिशियल रीजन रीजन में क्या हो रहा है, इनिशियल इनिशियल स्टेज पे जब आपका चैनल जैसे ही वर्किंग कंडीशन में आएगा, इनिशियल स्टेज में आएगा, तब वो स्टेबिलिटी अटेंड करेगा, उसको आप बोलोगे इनिशियल रिज्म. उसमें क्या होगा, सिर्फ डेप्थ और बेड स्लोप जो है वो वेरी करेगा, बाकी चीज़ें आपकी कांस्टेंट रहेगी. जबकि फाइनल रिज्म में क्या हो रहा है, ऑल द पैरामीटर्स आर इक्वली फ्री टू वेरी, और तब जो वो जो है जो आपका चैनल जो है वो एक एक शेप अज्यूम कर लेगा, तब वो स्टेबल हो जाएगा, और उस शेप को आप बोलते हो सेमी एलिप्टिकल शेप. तो ये आपका सेमी एलिप्टिकल शेप होता है. अब इसमें एक क्वेश्चन आता है, इसमें एक आपका क्वेश्चन बनता है. तो देखो ये जो शेप रहता है सेमी एलिप्टिकल शेप, ये टाइप ऑफ सिल्ट पे भी डिपेंड करता है, ठीक है. सो दिस विल बी द शेप ऑफ द कैनाल कैरिंग. मैं ये अलग अलग कलर से बताती हूँ, ये आपको कभी कभी ऑब्जेक्टिव में पूछ लेता है. जितना कोर्सर आपका सिल्ट होगा उतना ही फ्लैटर आपका क्या होगा, वाटर सरफेस. यस, वेरी गुड, वेरी गुड फंडा, क्लियर. सो ही हैज समराइज द थिंग्स, वेरी गुड. बेटा जब आपका ट्रू रिज्म होता है ना, उसमें सारी चीज़ें कांस्टेंट रहती है, डिस्चार्ज भी कांस्टेंट होता है, सब कांस्टेंट होता है, चैनल क्रॉस सेक्शन भी कांस्टेंट होता है, सिर्फ विड्थ और डेप्थ कांस्टेंट नहीं होता है, सारी चीज़ें कांस्टेंट होती है, ठीक है. वो एकदम प्रैक्टिकल मतलब बहुत ही ज़्यादा आर्टिफिशियल और आइडियल कंडीशन है, ऐसा कभी भी होगा नहीं, ठीक है. मतलब सिर्फ एक चैनल सेक्शन होगा, वन बेड स्लोप होगा, हैविंग अ गिवन डिस्चार्ज एंड अ पर्टिकुलर क्वांटिटी ऑफ सिल्ट इन अ रीजन टू बी इन रिज्म, वो उसी के लिए डिफाइंड होगा, ठीक है. और ये आर्टिफिशियल चैनल होते हैं जिसमें फिक्स स्लोप होता है, यूनिफॉर्म रेट में आपका डिस्चार्ज बह रहा है, और कैरी फिक्स्ड अमाउंट ऑफ सिल्ट होगा. तो ये बहुत ही ज़्यादा आपकी आइडियल कंडीशन होती है, ठीक है. ये लेसीज थ्योरी जो है वो उस पर वैलिड नहीं होती. इफ ऑल द वेरिएबल सच एज पैरामीटर, डेप्थ ऑफ फ्लो, डिस्चार्ज, बेड स्लो आर फ्री टू वेरी, सारी चीज़ें फ्री टू वेरी होगा, फिर क्या करेगा चैनल आपका. मतलब वो ऐसा होता है ना कि देखो सिल्टिंग, स्काउरिंग, सारी चीज़ें होके आपका घिस घिस के, जैसे सपोज एक ट्रेपेजॉइडल चैनल है, वो घिस घिस के सारी चीज़ें होती जाएगी, इसमें सिल्टिंग होती जाएगी, स्काउरिंग होती जाएगी, अल्टीमेटली वो एक स्टेबिलिटी अटेंड कर लेगा, और इसी को आप बोलते हो फाइनल रिज्म. तो ये एक सेमी एलिप्टिकल शेप अज्यूम करता है. जैसे कैनेडीज के केस में उन्होंने बताया था कि आपका जो चैनल है वो ट्रेपेजॉइडल होगा, लेकिन इन केस ऑफ लेसीज थ्योरी वो बताता है आपको कि आपका जो चैनल होगा वो सेमी एलिप्टिकल होगा. अब इसमें देखो, ये मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज बता रही थी कि जितना ज्यादा आपका कोर्सर सिल्ट होगा उतना फ्लैटर जो होगा वो आपका सेमी एलिप्स होगा, ठीक है. तो ये हो गया आपका फर्स्ट वाला, इसको दूसरे कलर से बना देते हैं. फिर होगा आपका ये, सो दिस इज योर शेप ऑफ द चैनल कैरिंग, शेप ऑफ द चैनल कैरिंग कोर्सर सिल्ट. द रेड वन इज योर शेप ऑफ द चैनल कैरिंग कोर्सर सिल्ट. फिर जो सेकेंड वाला है आपका ब्लू वाला, सो दिस इज द शेप ऑफ द चैनल कैरिंग मीडियम सिल्ट, shape of the channel carrying medium silt. और ये जो येलो वाला है ये है आपका शेप ऑफ द चैनल कैरिंग फाइनर सिल्ट. सो दिस इज योर शेप ऑफ द चैनल कैरिंग, शेप ऑफ द चैनल कैरिंग फाइनर सिल्ट. तो जितना ज़्यादा फाइन होता जाएगा उतना ज़्यादा वो सेमी सर्कुलर होता जाएगा, ठीक है. सेमी सर्कुलर या सेमी इलेप्टिकल का शेप उतना ही ज़्यादा वो अचीव करता जाएगा. जितना ज़्यादा कोर्सर सिल्ट होगा उतना फ्लैटर सरफेस मिलेगा आपको. तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये ऑब्जेक्टिव में कभी कभी पूछ लिया जाता है. तो ये मैंने आपको डायग्राम से समझा दिया ताकि आपको स्टेटमेंट में याद नहीं रहेगा बट डायग्राम में याद रहेगा, ठीक है. तो ये जो है ये वन ऑफ द इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ लेसीज थ्योरी. अब लेसीज के कुछ आपको डिज़ाइन पैरामीटर से, डिज़ाइन स्टेप से वो डिस्कस कर लेते हैं और फिर आपका लेसीज थ्योरी भी इसके साथ खत्म हो जाएगा. लेसीज के कुछ डिसएडवांटेज है वो आप बताओगे, फिर कैनेडीज और लेसीज का कंपैरिजन,
कैनेडीज और लेसीज का कंपैरिजन आपको सेमेस्टर एग्जाम्स में बहुत सी बार पूछ लेता है, ठीक है। तो ये वाला जो टॉपिक है ये थोड़ा थियोरेटिकल टॉपिक था, बट इसको हमने कहानी के जैसे पढ़ लिया, ठीक है। कैनेडी की कहानी क्या थी, उन्होंने क्या बताया था, स्टेबल चैनल को ही टेक्निकल नाम दे दिया रिज्म चैनल। अगर अब आपसे कोई पूछेगा कि रिज्म चैनल क्या होता है, तो आपको पता होना चाहिए एक स्टेबल चैनल होता है। कैनेडीज के केस में क्या हुआ कि जब आपके चैनल में सिल्टिंग और स्कावरिंग नहीं हो रही है, तो आपका चैनल क्या हो गया, रिज्म चैनल। इन केस ऑफ लेसीज थ्योरी उन्होंने बताया कि अगर सिल्टिंग स्कावरिंग नहीं भी हो रही है, तो आप डायरेक्टली नहीं बोलोगे कि चैनल जो है वो आपका स्टेबल है। उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, उन्होंने तीन रिज्म कंडीशंस डिफाइन की, ट्रू रिज्म, इनिशियल रिज्म और फाइनल रिज्म। तो जब वो आपका चैनल जो है एक स्टेबल सेमी एलिप्टिकल शेप अज्यूम कर लेगा, तब आपका फाइनल रिज्म हो जाएगा, और उसके लिए ही आपकी जो लेसीज थ्योरी है वो वैलिड है, ठीक है। आ रहा है समझ में, किसी बच्चे को कोई डाउट है, कोई स्टेप रिपीट करना है, कोई पॉइंट में डाउट है तो बताइए, नहीं तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो दिस इज अ कम्प्लीटली थियोरिटिकल पार्ट, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते, कहानी के जैसे पढ़ो और याद कर लो, चीजें यहाँ पे याद हो जानी चाहिए, ठीक है। देखो अगर आपका कोर्सर सिल्ट होगा तो फ्लैटर शेप आएगा, फाइनर सिल्ट होगा तो उतना ही ज्यादा आपका एलिप्टिकल शेप आएगा, सेमी एलिप्टिकल मतलब सर्कल के जैसा शेप आने लगेगा। एनी वन इज हैविंग एनी डाउट इन दिस पर्टिकुलर पार्ट, टेल मी, इफ नॉट देन वी विल प्रोसीड फर्दर फॉर सीइंग द डिजाइन स्टेप्स। अब इसमें फॉर्मूले आपको याद रखने हैं। कोई डाउट है क्या बेटा, बता दो यार, आपने बताया नहीं आपको हाइड्रोलॉजी में कौन सा टॉपिक पढ़ना है, वो वाली स्पेशल क्लासेस मैं रखूंगी, स्पेशल क्लासेस अनअकैडमी के ऐप पे होती है ना। हाइड्रोलॉजी देखो मैंने कहाँ तक पढ़ा रखा है, उसके बाद का टॉपिक अगर आपको पढ़ना है तो मैं वहाँ पे स्पेशल क्लासेस में आपको हाइड्रोलॉजी ही पढ़ा दूंगी। जो भी टॉपिक आपको चाहिए हाइड्रोलॉजी OCF, एक तो ग्रेजुअली वेरिड फ्लो का हमें करना ही है, बट अगर आपको हाइड्रोलॉजी OCF या इरीगेशन, इनमें से कोई टॉपिक में अगर आपको डिफिकल्टी होती है, तो वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, यहाँ पे बता दीजिए, ताकि मैं वाले टॉपिक की स्पेशल क्लासेस ले लूँ अनअकैडमी के ऐप पे। तो इस बार मेरे को 20 स्पेशल क्लासेस लेनी है टोटल, 20 आवर्स की। तो वहाँ पे हम चाहे तो कोई पर्टिकुलर टॉपिक जिसमें आप लोगों को प्रॉब्लम होती है, जिन बच्चों ने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया उनको भी फ़ायदा हो सकता है ना, अगर वो वाले टॉपिक्स में उनको प्रॉब्लम है तो वो हम डिस्कस कर लेंगे। एनी पॉइंट टू बी रिपीटेड फ्रॉम हियर, तो आई थिंक देर इज नो डाउट, लेट्स प्रोसीड फर्दर। डिजाइन स्टेप्स लिख लीजिए इसके, जैसे हमने कैनेडीज के डिजाइन स्टेप लिखे थे वैसे ही हम लेसीज के भी डिजाइन स्टेप्स लिख लेते हैं। तो डिजाइन स्टेप्स, तो सबसे पहले कैलकुलेट द वेलोसिटी, सबसे पहले यू हैव टू कैलकुलेट द वेलोसिटी। सो कैलकुलेट द वेलोसिटी, कैलकुलेट द वेलोसिटी ऑफ फ्लो फॉर अ गिवन डिस्चार्ज एंड फॉर अ गिवन डिस्चार्ज एंड फॉर अ गिवन डिस्चार्ज एंड ग्रेड ऑफ सिल्ट एंड सिल्ट फैक्टर एज फॉलोइंग। Velocity is equal to QF square divided by 140 to the power 1/6. ठीक है, so this is your formula for the velocity of flow. ये आपका velocity of flow का formula है. V is equal to QF square to the power 1/6 divided by 140. तो इसमें क्या है, ये जो F है, ये F जो है ये आपका सिल्ट फैक्टर है, जिसकी वैल्यू थी 1.76 into under root dm. D in mm. So what is D? D is the average size of the silt particle. ठीक है, so ये average dia of silt particle, average dia of silt particles in mm, silt particles in mm. तो इसी पे बहुत सी बार question आ जाता है आपका, बहुत सी बार इसी में आपका 2 marks का question आ जाता है। velocity का formula आपको याद रखना है। देखो इसमें इसने F की value ली है, सिल्ट फैक्टर को कंसीडर किया है, जबकि कैनेडीज ने बिल्कुल भी कंसीडर नहीं किया था। तो Q इंटू एफ स्क्वायर डिवाइडेड बाई 140 टू दी पावर 1/6, ये फॉर्मूला याद रखना है क्या? येस, यू हैव टू रिमेंबर दिस फॉर्मूला, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये आपके बहुत इंपॉर्टेंट है लेसीज के फॉर्मूले, इसमें अलग अलग पे भी आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट जो होगा, नेक्स्ट पॉइंट जो है, सबसे पहले आपको, आपने क्या किया, वेलोसिटी निकाल ली, डिस्चार्ज आपको पता है, अब आप क्या निकाल सकते हो, एरिया निकाल सकते हो। ठीक है, तो कैलकुलेट द एरिया रिक्वायर्ड
calculate the area required for the above values, for the above values as following. तो यहां से आप area निकाल लो. Area क्या होता है आपका? Q by velocity. ठीक है, Q आपको पता है, velocity आपने find out कर ली, तो आप यहां से क्या निकाल सकते हो? Area. अब अगर आपने एरिया निकाल लिया, सो फाइंड द हाइड्रोलिक रेडियस. थर्ड स्टेप में आपको क्या करना है? हाइड्रोलिक रेडियस निकालना है. तो हाइड्रोलिक रेडियस, हाइड्रोलिक रेडियस के लिए इन्होंने फॉर्मूला दिया है, हाइड्रोलिक रेडियस इज इक्वल टू 5/2 वी स्क्वायर बाय एफ. सो दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट. कभी कभी आपको एफ की वैल्यू दे देता है, वेलासिटी की वैल्यू दे देता है और बोलता है कि हाइड्रोलिक रेडियस निकाल के बताओ. तो इन्होंने हाइड्रोलिक रेडियस का भी अपना फॉर्मूला दिया है. R इज इक्वल टू 5/2 वी स्क्वायर बाय एफ. एफ इज योर सिल्ट फैक्टर. एफ की वैल्यू हमने यहाँ देखी. ठीक है, तो सबसे पहला फॉर्मूला ये याद रखना है, V इज इक्वल टू क्यू एफ स्क्वायर डिवाइडेड बाई 140 टू द पावर 1/6. दूसरा फॉर्मूला आपको क्या याद करना है? R इज इक्वल टू एफ बाई टू, सॉरी 5/2 वी स्क्वायर बाय एफ. अब तीसरा जो होता है आपको पेरीमीटर निकालने का फॉर्मूला होता है. सो कैलकुलेट द वेटेड पेरीमीटर, कैलकुलेट द वेटेड पेरीमीटर calculate the wetted perimeter for the given discharge. इन्होंने सब चीज के फॉर्मूले दिए हैं. जैसे कैनेडीज ने क्या किया था, मीन वेलोसिटी का भी फॉर्मूला नहीं दिया था और बोल दिया था कि आप उसकी इक्वेशन यूज कर सकते हो, बट इन्होंने सब चीज का फॉर्मूला दिया है. सो वेटेड पेरीमीटर इज इक्वल टू 4.75 इंटू अंडर रूट क्यू. सो दिस इज योर वेटेड पेरीमीटर. नेक्स्ट स्टेप इज योर अरे किसका स्टार्ट हो गया बेटा? राहुल आप क्या बोल रहे हो? किस एक्चुअली 6 बजे से किसी का तो नहीं रहता आई थिंक. आपने मेरे पूरे लेक्चर्स देखे? आपको अब हाइड्रोलॉजी में राहुल किसी टॉपिक में डाउट है तो आप बता सकते हो. ठीक है, जिन भी बच्चों ने हाइड्रोलॉजी के लेक्चर्स देखे हैं मेरे, उनमें मैंने पूरा कवर तो नहीं किया है, हाइड्रोग्राफ्स आपका बचा है, एस कर्व बचा है. तो अगर किसी टॉपिक में, अगर आपको पर्टिकुलर कोई टॉपिक है जिसमें आपको प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे बताइए, वो मैं स्पेशल क्लास ले लूँगी. क्योंकि यूट्यूब में आपका सॉइल मैकेनिक्स चल रहा है, थोड़ा बहुत मैं इरीगेशन पढ़ा देती हूँ. कभी कभी मुझे लगता है कि ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, जैसे क्रॉस ड्रेनेज वर्क है, ये सारी चीज़ें बच्चे इग्नोर कर देते हैं, पढ़ के नहीं जाते, बट इसमें से क्वेश्चन आ जाते हैं, तो ये आपको देखना है. ठीक है राहुल, क्या बोल रहे हो? अगर सीरियली जाऊंगा तो बहुत टाइम लगेगा मैम, सोल्यूशन बता दीजिए. किसका सोल्यूशन बता दूं बेटा? राहुल आप क्या पूछना चाह रहे हो? देखो आपको लेक्चर तो देखना पड़ेगा ना बेटा. इसमें आप क्या कर सकते हैं, जब आप बाद में, जैसे आप जिसका लाइव अटेंड नहीं कर पा रहे, देखो जिसका भी आप लेक्चर लाइव अटेंड कर रहे हो उस पॉइंट पे आप ये कोशिश करिए कि आपको सारी चीज़ें वहीं पे याद हो जाए. आपने जैसे ही मैंने जो पॉइंट्स बोला उसको आप साथ साथ में नोट करते जाइए. फिर क्या होगा, जैसे ही आपका लेक्चर खत्म होगा आपको 10 मिनट में उसको रिवाइज कर लेना है, तो आपका वो टॉपिक जो है वो कवर हो जाएगा. ठीक है राहुल, और बाकी का लेक्चर्स आप यहाँ पर स्पीड बढ़ा सकते हो ना, नॉर्मल स्पीड 1.25, 1.5, 1.75. तो जैसे अगर जो टीचर जितना स्पीड पढ़ाता है, जितना स्लो पढ़ाता है, उनके अकॉर्डिंग आप स्पीड वैरी कर लीजिए. तो आपका 1 घंटे का लेक्चर हो सकता है 45 मिनट्स में ही हो जाए, तो आप वैसे देख सकते हैं. ठीक है, देखो सारा कंटेंट अवेलेबल होगा आपको, बस आपको थोड़ा मेहनत करके ढूंढना है. अगर आपको डिटेल्ड वे में चाहिए तो आपको फिर सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा. ठीक है, चलिए अब देखो, कैलकुलेट द बेड स्लोप. अब देखो बेड स्लोप के लिए भी इन्होंने फॉर्मूला दिया है, कैलकुलेट द बेड स्लोप फॉर द गिवन सिल्ट पार्टिकल एंड डिस्चार्ज. तो S इज इक्वल टू F टू द पावर 5/3 3340 Q टू द पावर 1/6. तो ये फॉर्मूले थोड़े टिपिकल है बेटा, लेकिन याद करने पड़ेंगे. इससे आ जाता है, देखो मैं आपको बता दूंगी कि क्या क्या इंपॉर्टेंट है इसमें से, किसमें से ज़्यादा आता है फॉर्मूला, वो भी मैं आपको बता दूंगी. और एक जो स्काउट डेप्थ का फॉर्मूला है ये बहुत इंपॉर्टेंट है. ठीक है, ये जो स्काउट डेप्थ का फॉर्मूला है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको एग्जाम में पूछा जाता है. ठीक है, तो अगर आपको स्काउट डेप्थ निकालनी हो,
तो आप कैसे निकालोगे स्काउट डेप्थ? स्काउट डेप्थ निकालने के लिए आपको बेसिकली दो फॉर्मूले गिवन होते हैं, जब आपका पेरीमीटर और विड्थ इक्वल होता है उसके लिए एक फॉर्मूला होता है, और जब आपका पेरीमीटर और विड्थ इक्वल नहीं होता है रिजिन चैनल के लिए उसके लिए एक फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो जब आपका पेरीमीटर और विड्थ इक्वल है उसके लिए एक फॉर्मूला होता है, तो व्हेन योर तो नॉर्मल स्काउट नॉर्मल रिजिम स्काउट डेप्थ नॉर्मल रिजिम, ये रिजिम के लिए होगा जब आपका स्टेबल कंडीशन होगा, नॉर्मल रिजिम स्काउट डेप्थ, इसको R से रिप्रेजेंट करते हैं, तो ये हो जाता है आपका 0.473 क्यू बाय एफ टू द पावर 1/3। ये होता है आपका किसके लिए होता है, जब आपका पेरीमीटर जो होता है वेटेड पेरीमीटर जो होता है 4.75 अंडर रूट क्यू इट इज इक्वल टू विड्थ, जब आपका वेटेड पेरीमीटर विड्थ के इक्वल होता है नॉर्मल रिजम स्काउट डेप्थ के लिए ये कंडीशन होती है। लेकिन फॉर एनी अदर चैनल सेक्शन, ये जो सेकेंड फार्मूला है ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये किसी भी चैनल सेक्शन के लिए वैलिड होता है, for any other channel section, so this is important, for any other channel the normal scour depth is given as the normal scour depth is r dash is equal to 1.35, this formula is very important my dear, isse bahut question aate hain to the power 1/3, yahan se bahut question aate hain, scour depth agar aapko nikalne bolega नॉर्मल स्कॉर डेप्थ तो यही फॉर्मूला आप यूज़ करोगे, दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यू हैव टू रिमेंबर दिस फॉर्मूला। यहाँ पे क्यू की वैल्यू क्या है, स्मॉल क्यू क्या है, डिस्चार्ज पर यूनिट विथ, एफ क्या है आपका सिल्ट फैक्टर जिसकी वैल्यू आपने शुरू में मैंने फर्स्ट फॉर्मूले पे आपको बताई थी, सो दिस इज योर सिल्ट फैक्टर, क्यू इज योर डिस्चार्ज पर यूनिट विथ, सो दिस इज फॉर एनी अदर चैनल द नॉर्मल स्कॉर डेप्थ इज, जब आपका पेरीमीटर विथ के बराबर होगा तब आपका जो स्कॉर डेप्थ है वो ये निकल के आएगा। सो दिस इज द स्टोरी ऑफ लेसीज थ्योरी। सबसे पहले लेसीज थ्योरी में हमने क्या डिस्कस किया कि जो जैसे कैनेडीज बोलता था कि अगर आपके चैनल में ना तो सिल्टिंग हो रही है ना ही स्काउरिंग हो रही है तो वो जो चैनल है वो कैसा है आपका रिज्म चैनल है, यही उन्होंने बताया था, या स्टेबल चैनल है, बट इन्होंने कहा कि अगर स्काउरिंग सिल्टिंग नहीं भी हो रही होगी तो भी जो आपका चैनल है वो रिज्म चैनल नहीं होगा, उस केस में क्या होगा आपका, इसने तीन रिज्म कंडीशंस डिफाइन की, पहले ट्रू रिज्म, फिर इनिशियल रिज्म और फाइनल रिज्म। फाइनल रिज्म कब होगा, जब ऑल द पैरामीटर्स आर इक्वली फ्री टू वेरी एंड इट विल अटेंड अ सेमी इलेप्टिकल शेप, तो ये जो होता है ये हो जाता है आपका फाइनल रिज्म, और लेसीज थ्योरी इसी फाइनल रिज्म के लिए वैलिड होती है। फिर लेसी ने क्या किया, देखो इसने बेड स्लोप की भी इक्वेशन दी, जैसा कि कैनेडीज ने नहीं दी थी जबकि लेसीज ने दी, इसने पेरीमीटर की अपनी इक्वेशन दी, इसने वेलोसिटी की अपनी इक्वेशन दी, सारी चीज़ की इन्होंने इक्वेशन दी, इन्होंने सिल्ट फैक्टर को भी कंसीडर किया, ठीक है, सिल्ट फैक्टर को भी कंसीडर किया, उसकी भी वैल्यू दी, बट इसके भी बहुत सारे डिसएडवांटेजेस है। अब आप बताएंगे डिसएडवांटेज क्या है, यहाँ तक सब बच्चों को समझ में आया? देखो सबसे पहले आप कौन कौन से फॉर्मूले आपको याद करने हैं, है ना, बात आती है। अब इसमें देखो कहानी तो है ही, कहाँ से आया ये तो पता नहीं, उन लोगों ने दिया है ऑब्जर्वेशन के अकॉर्डिंग, वो हमें याद करना है। अब याद करने के लिए क्या करोगे बेटा, ये वाला फॉर्मूला याद करना है वेलोसिटी का, ठीक है, वेलोसिटी का फॉर्मूला याद करना है, ये हाइड्रोलिक रेडियस का फॉर्मूला याद करना है, 5/2 v² / f, दो बार लिखोगे याद हो जाएगा, ठीक है, दो बार आपको एक बार लिख के देख लेना है कॉपी में याद हो जाएगा, ये पेरीमीटर का फॉर्मूला याद करना है और इसका याद करना है, सारे ही याद करने हैं, और स्काउट डेप्थ के लिए ये सेकेंड वाला याद रखिए, स्काउट डेप्थ के लिए आपका यही यूज होगा और इसी को याद रखिए। तो ये आपका 4-5 फॉर्मूले हैं इसमें और वो आपको याद रखने हैं, किसी बच्चे को कोई डाउट है तो बताइए और लिमिटेशंस बताइए मुझे लेसीज थ्योरी की, फिर दोनों का कंपैरिजन बताइए और फिर हम सेशन को रैप अप करेंगे। किसी बच्चे को कोई डाउट है क्या तो बताइए, व्हाट आर द लिमिटेशंस ऑफ, भाई एक लिमिटेशन तो बता दीजिए लेसीज की, आपको कौन सी लिमिटेशंस दिख रही है, पेरीमीटर और ये सारे फॉर्मूले तो देखो इन्होंने लेसीज ने जो दिया है वो कैनेडीज से तो अच्छा थ्योरी दी है, बट इसमें भी कुछ लिमिटेशंस है, क्या लिमिटेशंस है, देखो इन्होंने बताया कि जो आपका जो स्टेबल चैनल है वो सेमी इलेप्टिकल शेप अज्यूम कर लेगा, बट उनकी जो भी इक्वेशंस उन्होंने गिवन है वो उसको फॉलो नहीं करती है, सेमी इलिप्स की इक्वेशन नहीं दी है उन्होंने, उन्होंने बताया कि जो आपका जो चैनल है वो सेमी इलिप्स अज्यूम कर लेगा, बट उन्होंने सेमी इलेप्टिकल की एक भी इक्वेशन नहीं दी है, ठीक है, दी है क्या, देखो आपने आपकी जो इक्वेशंस है कि रिजिम चैनल हैज अ सेमी इलेप्टिकल शेप बट द सेम इज नॉट सपोर्टेड बाय हिज इक्वेशंस, उनकी इक्वेशन से सपोर्ट नहीं की गई है, और अमाउंट सिल्ट ग्रेड और सिल्ट चार्ज का भी कंसिडरेशन नहीं लिया है,
और जो आपके कैरेक्टरिस्टिक्स है रिज्म चैनल के, वो प्रिसाइसली डिफाइन नहीं किए हैं, ठीक है? तो लेसी ने रिज्म चैनल के कैरेक्टरिस्टिक्स को एकदम प्रिसाइसली डिफाइन नहीं किया, सिल्ट फैक्टर को सिंपली ले लिया है, उसका सिल्ट चार्ज और सिल्ट कंसिडरेशन नहीं लिया है, सिंपली एक रिलेशनशिप दे दिया है साइज को लेके, ठीक है? उसके चार्ज पे उतना ध्यान नहीं दिया है कितना क्वांटिटी में आ रहा है, सिर्फ साइज पे एक कमेंट करके दे दिया है। तो ये इसके जो है वो डिसएडवांटेज है, मतलब उन्होंने बताया कि सेमी एलिप्टिकल शेप है बट उनके इक्वेशंस जो है वो सेमी एलिप्स के को वो वैलिड नहीं करते हैं, उसको मैच नहीं करते हैं। तो देयरफॉर दिस इज द डिसएडवांटेज ऑफ लेसीज थ्योरी। अब बताइए कैनेडीज और लेसीज थ्योरी का कंपेरिजन बताइए। अजंक्य क्लास आपका स्टार्ट हुआ आज 6 बजे, रोज 6 बजे ही स्टार्ट हो रही है क्लास आपकी, क्लियर हो गया क्या? आज कोई कुछ डाउट नहीं पूछ रहा है? खैर इसमें ये थ्योरेटिकल पार्ट है तो इसमें आपको शायद डाउट भी नहीं आ रहा होगा, जो चीजें मैंने बताई है वो याद करनी है, इसमें और कोई सलूशन नहीं है, ठीक है? बट यूजुअली बच्चे ये वाला टॉपिक छोड़ देते हैं, पढ़ते नहीं है, इसीलिए मैंने सोचा कि इसका एक लेक्चर बना दिया जाए, एटलीस्ट जो बच्चे अटेंड करेंगे वो क्वेश्चन आएगा तो बन जाएगा। ये स्टेट इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं, आप देख लीजिएगा, बहुत सारे थ्योरेटिकल क्वेश्चन इसमें से बनते हैं, मैन नंबर ऑफ थ्योरेटिकल क्वेश्चंस बन सकते हैं आपके, ठीक है? तो कोई बात नहीं है जन, क्या ये आप बाद में देख सकते हैं, बहुत ही ईजी टॉपिक है, आपको तो वैसे भी चीजें आती है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको ये हो जाएगा, बहुत सिंपल टॉपिक है ये, इसमें सिर्फ थ्योरेटिकल चीजें होती है, तो याद करवाने के पर्पज से मैंने ये लाया कि जो बच्चे एटलीस्ट अटेंड कर रहे हैं उनको साथ साथ में याद हो जाए, ठीक है? तो देखो सबसे पहले जो कहानी थी, बेसिक कहानी, वो यही थी कि चैनल में सेडिमेंट पार्टिकल्स जाते हैं, उसके वजह से सिल्टिंग और स्काउरिंग होती है और वो हमें नहीं चाहिए होती है। तो सिल्टिंग स्काउरिंग को अवॉइड करने के लिए कैनेडीज और लेसीज ने थ्योरी दी कि इसका डायरेक्ट मैथमेटिकल सोल्यूशन अवेलेबल नहीं होता है, तो हाइपोथेटिकल थ्योरेटिकल सोल्यूशन अवेलेबल है डिजाइन ऑफ कैनाल्स के लिए। कौन से कैनाल के डिजाइन के लिए? अनलाइंड कैनाल की बात कर रहे हैं हम, लाइंड कैनाल्स की बात नहीं कर रहे, अनलाइंड कैनाल्स की बात कर रहे हैं। तो अनलाइंड कैनाल्स के लिए पहला जो थ्योरी था वो दिया था कैनेडीज ने, उन्होंने बताया कि अगर आपकी, अगर आपने वेलोसिटी बहुत ज़्यादा दी तो आपका स्काउरिंग हो जाएगा। स्काउरिंग क्या होता है फिनोमिना, ये हमने देखा। अगर आपने कम वेलोसिटी दी तो सिल्टिंग हो जाएगी। ये दोनों ही हमें चैनल में नहीं चाहिए, ना तो हमें सिल्टिंग चाहिए ना तो हमें स्काउरिंग चाहिए। तो उन्होंने बताया कि ऐसी वेलोसिटी दीजिए जिससे ना तो सिल्टिंग होगी ना ही स्काउरिंग होगी, और उस वेलोसिटी को उन्होंने बोला क्रिटिकल वेलोसिटी। और क्रिटिकल वेलोसिटी का फॉर्मूला आपको याद रखना है, क्या होता है 0.55। क्रिटिकल वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? v0 इज इक्वल टू 0.55 y टू द पावर 0.64। तो ये अपर बारी डोप कैनाल सिस्टम के लिए वैलिड था। अगर आपको कहीं और अप्लाई करना है तो एक क्रिटिकल वेलोसिटी रेशियो को आप मल्टीप्लाई कर देते हो, और ये जो क्रिटिकल वेलोसिटी रेशियो है, हाँ अजंक्या कल का क्लास बंद हो गया था, जो कल की क्लास है बेटा वो कल होगी। अब कल आपकी, कल कौन सी डेट है? 15th है ना, कल 15th है, तो 15th ऑफ जुलाई को आपकी क्ले मिनरोलॉजी की क्लास होगी, जिसमें हम केओलिनाइट, एलाइट मिनरल और माउंट मोरेलिनाइट मिनरल के बारे में पढ़ेंगे। क्ले मिनरोलॉजी की क्लास होगी, ठीक है? क्ले मिनरल्स की या क्ले मिनरोलॉजी की क्लास होगी। तो देखिए इसमें क्या होता है, क्रिटिकल वेलोसिटी आपने निकाल ली, फिर क्या हुआ, इन्होंने बताया कि अगर आपका चैनल में सिल्टिंग और स्काउरिंग नहीं हो रही है तो वो आपका स्टेबल चैनल है, और उस वेलोसिटी, वैसी वेलोसिटी जिसमें आपका सिल्टिंग स्काउरिंग नहीं हो रही है, वो वेलोसिटी को आप बोलते हो क्रिटिकल वेलोसिटी। और ये जो बेसिकली ये होता कैसे, उन्होंने अपनी ऑब्जर्वेशन से बताया कि ईडीज का जनरेशन होता है। ये ईडीज का जनरेशन कहाँ पर होता है, क्यों होता है? ड्यू टू द फ्रिक्शन बिटवीन द फ्लोइंग वाटर एंड द चैनल सर्फेस, इसके वजह से ईडीज का जनरेशन होता है। ईडीज का जनरेशन होता है तो उसका जो वर्टिकल कंपोनेंट होता है वो सेडिमेंट पार्टिकल में अपवर्ड फोर्स लगाता है, जबकि वेट जो है वो डाउनवर्ड फोर्स लगाता है, और इसके वजह से वो जो है आपका सेडिमेंट पार्टिकल जो है वो सस्पेंशन में रहता है, तो ना तो उसमें सिल्टिंग होती है ना ही स्काउरिंग होती है जब वो सस्पेंशन में रहता है, राइट? तो इसके वजह से क्या रहता है कि आपका जो चैनल है वो स्टेबल चैनल होता है, और ये वेलोसिटी है क्रिटिकल वेलोसिटी। एक ही फॉर्मूला आपको याद रखना है, डिजाइन स्टेप्स मैंने लिखवा दिए। फिर लेसी आया, लेसी ने क्या किया, एग्जिस्टिंग जो कैनेडीज की थ्योरी थी उसको उन्होंने स्टडी किया और बताया कि उसमें वेरियस ड्रॉबैक्स है, उसमें बहुत सारे ड्रॉबैक्स हैं, और उन्होंने बताया कि अगर आपके चैनल में नाइदर सिल्टिंग नॉर स्काउरिंग हो रही है तो भी आपका जो चैनल है वो स्टेबल नहीं होगा। फिर उन्होंने 3 रिज्म कंडीशंस डिफाइन की, इनिशियल रिज्म, ट्रू रिज्म और फाइनल रिज्म। तो ट्रू रिज्म जो है वो एकदम आइडियल कंडीशन है, वो कभी भी एग्जिस्ट नहीं करती है। इनिशियल रिज्म में क्या होता है, सिर्फ आपका डेप्थ और बेड स्लोप वेरी करता है, बाकी सारी चीज़ें कॉन्स्टेंट रहती है। वो इनिशियल स्टेज में जब आपका कैनाल फ्लो होता है तभी वो
स्टेबिलिटी अचीव कर लेता है, वो बाद में चेंज हो सकता है, तो वो आपका इनिशियल रिज्म होता है. फाइनल रिज्म क्या होता है, जब आपके ऑल द पैरामीटर्स आर इक्वली फ्री टू वेरी, देन द चैनल विल अटेंड अ सेमी एलिप्टिकल शेप, और उस समय वो स्टेबल चैनल कहलाएगा. फिर उन्होंने लेसी ने अपनी वेलोसिटी की इक्वेशन दी, देखो याद रखनी है क्यू एफ स्क्वायर डिवाइडेड बाई 140 टू द पावर 1/6. एफ की वैल्यू क्या होती है, एफ इज इक्वल टू 1.76, आप मेरे साथ साथ लिखते जाइए, आपको याद हो जाएगा 1.76 इंटू अंडर रूट डी एम. फिर क्या होता है, वेलोसिटी की इक्वेशन दी, फिर आपको डिस्चार्ज और वेलोसिटी पता है, आपने एरिया निकाल लिया. फिर हाइड्रोलिक रेडियस की इक्वेशन क्या होती है, 5/2 वी स्क्वायर बाय एफ. एटलीस्ट ये दो तो आपको याद ही रखना, पेरीमीटर में सिंपल है 4.75 इंटू अंडर रूट क्यू, इतना आपको याद रखना है. और स्काउट डेप्थ का फॉर्मूला, स्काउट डेप्थ का फॉर्मूला इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. तो स्काउट डेप्थ का फॉर्मूला हर एक चैनल के लिए जो एप्लीकेबल है वो ये है, 1.35 क्यू स्क्वायर डिवाइडेड बाय एफ टू द पावर 1/3. व्हाट इज योर क्यू हियर, क्यू इज डिस्चार्ज पर यूनिट विड्थ, और एफ इज योर सिल्ट फैक्टर. ठीक है, तो ये आपको क्वेश्चन में गिवन होगा और इसके बेसिस पे आपका फॉर्मूला जो है वो आ जाता है. तो देखिए कैनेडीज और लेसीज में डिफरेंस क्या है, कि कैनेडीज ने बताया कि ईडीज का जनरेशन है वो सिर्फ बॉटम से हो रहा है, जबकि लेसीज ने साइट्स वाले भी ईडीज को कंसीडर किया है ना. और कैनेडीज ने ये बताया कि जितने भी चैनल है वो रिज्म में है इफ दे डू नॉट शो एनी सिल्टिंग एंड स्कैरिंग, जबकि लेसीज ने तीन रिज्म कंडीशन डिफाइन की, इनिशियल रिज्म, ट्रू रिज्म और फाइनल रिज्म. और कैनेडीज ने सिल्ट चार्ज और सिल्ट ग्रेड के बारे में कोई भी बात नहीं की, जबकि लेसीज ने सिल्ट फैक्टर को कंसीडर किया और उसका फॉर्मूला भी दिया, एफ इज इक्वल टू 1.76 अंडर रूट डी एम एम. सो दिस इज द एवरेज डाया ऑफ द सिल्ट पार्टिकल. फिर उसके बाद क्या हुआ कि बेड स्लोप की इक्वेशन कैनेडीज ने नहीं दी, जबकि लेसीज ने आपको बेड स्लोप की भी इक्वेशन दी. क्या थी बेड स्लोप की इक्वेशन, एफ टू द पावर 5/3, 3340 क्यू टू द पावर 1/6. तो इन्होंने बेड स्लोप की भी इक्वेशन दी, जबकि कैनेडीज ने नहीं दी थी. डेप्थ और विड्थ का विड्थ और डेप्थ के रेशियो का कोई इंपॉर्टेंस नहीं दिया कैनेडीज ने, जबकि लेसीज ने दिया. तो लेसीज थ्योरी वॉज बेटर देन द कैनेडीज थ्योरी. सो दिस इज द समरी ऑफ वॉट एवर जो आज हमने पढ़ाई की. अब आप जाके एक काम करना, जितने मैंने फॉर्मूले लिखे ना आपको, देखो यहाँ पे मैंने समराइज़ किया है फॉर्मूले को, अच्छे से नहीं किया है, मतलब थोड़ा हौशपौश है, बट मैंने आपको फॉर्मूले का समराइजेशन दिया है. इसको आप एक नोटबुक, अपनी जो शॉर्ट नोट है, मैंने आपको बताया था कि हर दिन की क्लास के बाद आपको शॉर्ट नोट प्रिपेयर कर लेना है. ये माय डियर आपको बहुत हेल्प करेगा रिविजन के दौरान, जब आपका एग्ज़ाम, कोई भी एग्ज़ाम होगी, आपको कुछ नहीं, वो शॉर्ट नोट को एक बार रिवाइज़ कर लेना है, तो आपको लगेगा कि हाँ आपको सारी चीज़ें आती है. तो शॉर्ट नोट पे ये मेंशन कर लीजिएगा, क्योंकि ये फॉर्मूले यूजुअली हम भूल जाते हैं, हमें याद नहीं रहते, और इसमें छोटे छोटे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ जाते हैं. कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सिर्फ आपको याद रखना है फॉर्मूला. और याद कैसे होगा फॉर्मूला, अभी मैंने अभी आपको पढ़ाया, अगर आपने नोट डाउन किया होगा तो एक बार आपने लिख लिया है, दो बार आप अपनी कॉपी में लिख लीजिए, शॉर्ट नोट बना लीजिए, एक दो क्वेश्चन अप्लाई कर लीजिए, तो ऑटोमेटिक ये आपको याद हो जाएगा. इसके बहुत सिंपल क्वेश्चन आते हैं, एफ की वैल्यू दे देगा, क्यू की वैल्यू दे देगा, या डी की वैल्यू दे देगा, और आपको बोलेगा वेलोसिटी निकाल लो अकॉर्डिंग टू लेसीज थ्योरी. ये आपका 2 मार्क्स या 1 मार्क्स का क्वेश्चन बन जाता है. तो आराम से आपको इस 1 घंटे के लेक्चर में आपको अगर क्वेश्चन आता है इस टॉपिक से, तो 1 और 2 मार्क्स आपके पक्के हो गए. तो हर दिन आपको ऐसे प्रिपरेशन करनी है कि आपका मार्क्स का जो गेन है वो बढ़ता जाए. ठीक है, सो दिस इज वेरी वेरी सिंपल, इजी एंड थ्योरेटिकल टॉपिक. थोड़ा बोरिंग है, बट इसको हमने उतने ही पॉइंट्स डिस्कस किए जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है. अब किसी बच्चे को कोई डाउट है या कोई सा पॉइंट रिपीट करना है तो मुझे बताइए, अदरवाइज वी विल रैप अप दिस सेशन. एनीवन इज हैविंग एनी डाउट, एनी पॉइंट टू बी रिपीटेड, एनी पॉइंट टू बी रिफर्ड अगेन, और ये डायग्राम याद रखिएगा. ठीक है, अगर जितना ज़्यादा आपका कोर्सर सिल्ट होगा, उतना फ्लैट आपका सेमी एलिप्स होगा, जितना ज़्यादा फाइन होते जाएगा उतना आपका, सही बोला क्या मैंने, जितना ज़्यादा कोर्सर सिल्ट होगा उतना ज़्यादा आपका फ्लैटर वाटर सर्फेस होगा, फाइनर सिल्ट के साथ साथ वो जो है वो सेमी एलिप्स अटेंड करने लगेगा. ठीक है, कोई डाउट भाई बता दीजिए यार एक बार बोल के. क्या हो गया भाई, चैट्स क्यों नहीं कर रहे हो आजकल आप लोग, इसमें जवाब नहीं दे रहे हो, मुझे कैसे समझ में आएगा आप लोग को समझ आया कि नहीं, शक्ल नहीं दिख रही है ना मुझे आपकी. एनी पॉइंट टू बी रिपीटेड, समझ में आया तो बताइए, समझ में आ गया फिर हम क्लास को रैप अप करेंगे. किसी बच्चे को कोई डाउट है तो भी बता दीजिए. समरी मैंने लिखी दी है, मैंने सारे पॉइंट्स आपको मेंशन कर दिए समरी के, फॉर्मूले के. चलिए, सो होप दिस टॉपिक विल हेल्प यू टू गेन मार्क्स, है ना, ये टॉपिक आपका क्लियर हुआ होगा. अब एक काम करिएगा, जाके प्रीवियस ईयर एक बार लगा लीजिएगा एटलीस्ट. अभी तुरंत ये क्लास खत्म हुआ, शॉर्ट नोट्स बनाया फटाक से, शॉर्ट नोट्स बनाने के बाद
फॉर्मूला अप्लाई कर लिया तो आपको समझ में आ जाएगा, याद भी हो जाएगा, और इस फॉर्मूले को अपने स्टडी टेबल के ऊपर या जहाँ पे भी आप पढ़ते हो वहाँ पे स्टिक करके रख लीजिए, क्योंकि ये फॉर्मूले भूलने के बहुत चांसेस होते हैं। तो 2-3 बार आप याद रखोगे तो याद हो जाएगा, फिर 1 महीने बाद फिर से आप कभी इरीगेशन रिवाइज कर रहे हो तब आप रिवाइज कर लीजिए। तो जनरली स्टेप यही होता है कि 1 हफ्ते में 1 बार रिविजन करिए, 1 महीने में 1 बार रिविजन करिए, फिर वो आप नहीं भूलोगे। ठीक है, चलिए। हाँ बताइए, फंडा क्लियर? क्या डाउट है आपका? मैंने देखा नहीं बेटा, लेसिस और मैनिंग्स थ्योरी। बेटा लेसिस तो, लेसिस जो है आपका, वो उन्होंने वेलोसिटी का फॉर्मूला दिया सिल्ट फैक्टर को कंसीडर करके। मैनिंग्स और लेसिस का कंपैरिजन कैसे करोगे आप? मतलब दोनों ही वेलोसिटी निकाल रहा है, बट वो कैनाल की डिजाइन के लिए लेसिस फॉर्मूला वैलिड है। ठीक है, कैनाल्स के डिजाइन के लिए लेसिस फॉर्मूला, ऐसे कंपैरिजन नहीं कर सकते हो आप किसी फैक्टर पे। ठीक है, जब आपको जो डेटा दिया है उसके अकॉर्डिंग आप अप्लाई करोगे, राइट? तो लेसिस ने जो स्टडी की है वो कैनाल्स में की है, तो जब आप उस कैनाल्स के लिए अप्लाई करोगे, और या तो आप किसी और कैनाल के लिए अप्लाई करोगे, तो कुछ मॉडिफिकेशन फैक्टर लेना पड़ेगा आपको, तो उस केस में लेसिस सही है। मैनिंग्स जो है वो एक जनरलाइज्ड फॉर्मूला है, लेसिस जो है वो पर्टिकुलर डिजाइन ऑफ कैनाल्स के लिए है, तो ऐसे आप कंपैरिजन करके नहीं बता सकते हो। ठीक है, इसमें ऐसा कोई कंपैरिजन नहीं है बेटा, डिपेंड करता है सिचुएशन पे, सिचुएशन पे डिपेंड करेगा। तो लेसिस ने जहाँ पे एक्सपेरिमेंट्स किए उस केस में लेसिस की थ्योरी ज्यादा सही होगी, लेसिस की वेलोसिटी निकालने का फॉर्मूला ज्यादा सही होगा। मैनिंग्स का आपका जनरलाइज्ड फॉर्मूला है, जब आपको बेड चैनल की रफनेस पता होगी, मतलब डिपेंड करता है कि आपके पास क्या क्राइटेरिया है, आपको क्या चीज़ें गिवन है या क्या चीज़ें आपको चैनल के बारे में पता है, उसके अकॉर्डिंग आप वो चीज़ यूज़ करोगे। अगर आपको सिल्ट का कंसंट्रेशन, अगर कोई चैनल है उसमें अगर आपका सिल्ट का कंसंट्रेशन ज़्यादा है, तब आपको लेसिस फैक्टर लेना पड़ेगा, क्योंकि एफ को कंसिडर करना पड़ेगा आपको। ऐसा कोई चैनल है जिसमें आपकी रफनेस बहुत ज़्यादा है ना, अगर आपको रफनेस का आइडिया है, रफनेस पता है कि पुअर अर्थन डैम के लिए ये होता है, पुअर अर्थन डैम है तो इतना रफनेस होगा, गुड अर्थन डैम है तो मैनिंग्स की वैल्यू 0.022 से लेके 0.025 तक वैरी करती है। अगर आपका पुअर अर्थन डैम है तो ये वैल्यूज भी आपको वैसे याद होनी चाहिए, 0.030 तक वैलिड होती है। अगर आपका ब्रिक और कॉन्क्रीट का सर्फेस है तो उसके लिए आपकी 0.018 से लेके 0.015 तक कुछ होता है, ये होती है। तो ये वैल्यूज़ भी आपको याद होनी चाहिए, ये वैल्यूज़ भी कभी कभी आपसे पूछ लेता है, तो डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन आप बताओगे कि वैलिड है या नहीं है, कौन सी चीज़ वैलिड है। ठीक है, क्लियर हो गया सबको? किसी बच्चे को कोई और डाउट है? ये भी आप लिख लीजिएगा, ये भी नोट करके लिख लीजिए, तो ये बच्चे ने क्वेश्चन पूछा तो अच्छा हुआ, याद आ गया मेरे को। एन की वैल्यू लिख लीजिए, जो पहला वाला लिखा है वो होगा आपका गुड अर्थन कैनाल के लिए। ठीक है, पुअर अर्थन ये आपका अर्थन चैनल के लिए होगा। देखो आप क्वेश्चन पूछोगे तो कुछ चीजें और निकल के आएगी। बेटा पूरा लिख लोगे, देखो डिपेंड करता है ना, किसी बच्चे को सुनने से ही याद हो जाता है तो मत लिखिए, अगर मन करता है तो पूरा लिख लीजिए, है ना। नोट्स बनाना तो बेटर है कि आप पॉइंट वाइज लिखते जाइए, क्योंकि इतना टाइम नहीं लगेगा अगर आप लेक्चर अटेंड करते जा रहे हो उसके साथ साथ। तो ठीक है, ये होता है आपका पुअर अर्थन चैनल के लिए। देखो एक बच्चे ने डाउट किया, ये मैनिंग्स एन की वैल्यू है। ठीक है, मैनिंग्स एन की वैल्यू है और ये होती है आपकी, इसको उल्टा लिख दिया है मैंने, इसको ऐसे लिख लीजिए 0.15 से लेके 0.1018 तक। तो दिस इज़ फॉर, कभी कभी ना ये आपके जो स्टेट इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जाम है ना, यूजुअली वहाँ पे ये सारी चीज़ें पूछ ली जाती है, तो ये आपको पता होना चाहिए। अगर आपका कॉन्क्रीट और ब्रिक सर्फेस है, कॉन्क्रीट सर्फेस या ब्रिक सर्फेस है, उसके लिए यहाँ से यहाँ तक ले लेते हो आप। ठीक है, एन की वैल्यू, मैनिंग्स एन की वैल्यू है अर्थन चैनल के लिए, पुअर अर्थन चैनल के लिए, और कॉन्क्रीट सरफेस और ब्रिक चैनल के लिए। सो इफ यू आर आस्किंग डाउट्स इट विल बेनिफिट यू, सो आई ऑलवेज से कि डाउट पूछिए, वैलिड डाउट्स अगर आप पूछोगे तो मुझे भी कुछ चीज़ें याद आ जाएगी। ठीक है, एक बच्चा ने डाउट पूछा तो मैंने सोचा कि ये भी बता दिया जाए। चलिए राहुल, जैसे आपको रिक्वायरमेंट लगती है उसके अकॉर्डिंग आप नोट्स बना सकते हैं, वैसे बेटर यही रहेगा कि जो चीज़ें मैं बताती हूँ, क्योंकि एक भी पॉइंट ऐसा नहीं होता है जो आपके काम का नहीं होता है, एवरी पॉइंट इज़ इम्पॉर्टेंट फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, तो आप नोट्स साथ साथ में बनाते जाइए।
चलिए, सो वी विल रैप अप दिस सेशन. थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस सेशन, एंड इफ़ यू लाइक दिस सेशन प्लीज़ हिट द लाइक बटन एंड ऑल्सो सब्सक्राइब दिस चैनल. आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, और अगर आपको लेक्चर अच्छे लगते हैं तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए. अगर कुछ इम्प्रूवमेंट करना है तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं. एंड अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो डोंट फॉरगेट टू यूज़ माई कोड BTLive. इससे आई विल हेल्प यू टू क्लियर दिस पर्टिकुलर एग्जाम और फॉर एनी अदर एग्जाम यू आर प्रिपेयरिंग. और आप मुझे मेल कर सकते हैं connecttobhavisha@gmail.com. अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही होगी देन मैं आपको नंबर भी दे दूंगी अपना, तो हम बात भी कर सकते हैं. सो प्रोवाइडेड इफ़ यू आर यूजिंग माई कोड यू विल बी अंडर माई गाइडेंस फॉर प्रिपेयरिंग दिस कोर्स. चलिए, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड हैव अ नाइस डे. बाय बाय.